Hello everyone. Today on this channel we are going to start a new series in which we will cover Vision IAS monthly current affair magazine but in a notes form. So this is a 20 page notes that you will be getting on our Telegram channel. So please join our Telegram channel. The link will be in the description box. So join it from there. So here we will be covering entire month current affair magazine of Vision IAS in a crisp manner. So you don't have to do anything else other than this for the pre-perspective. For mains, you have to read the magazine, but for pre-perspective, this is more than sufficient. And after the end of this lecture, we will be sharing other insights that other things that we are going to come up with regarding these current affair series. So let's start. So we are going to start with polity and governance topic. So the first topic is about NCT, that is National Capital Territory of Delhi Amendment Ordinance 2023. You have been listening about it, reading about it in recent times, that central government has come up with the ordinance in response to the Supreme Court judgment. Now, not much is important about it in regarding pre-perspective, because such ordinances and such acts keeps on changing. So we don't have to go much deep for pre-perspective. But what we have to do from the pre-perspective is the articles that sometimes comes into the that question in the question form, or some that what amendments is happening in that article. So here we are seeing that Article 239 AA, right? So you have to know that it was inserted in 69th Amendment Act 1991, and in which there was a special status was conferred on Delhi, right? And on the recommendation of S. Balakrishnan Committee, it provides that NCT of Delhi will have an administrator and a legislative assembly. So with according to this act article only, the Delhi was provided this legislative assembly and a administrator, that is LG, that Lieutenant Governor, right? Then here are some of the powers of legislative assembly, like that to make laws with respect to any matters in the state list or in the concurrent list, except on the subjects of public order, police and land. In case of different opinion, the LG and that conflict of opinion, when there is conflict of opinion between LG and ministers, the LG opinion shall be conferred, that shall be the prior to the minister's opinion, right? That will superimpose above the minister's opinion in the case of NCT. But as we say that we see in the state thing that governors only have that advisory role, but here he does not only have the advisory role, he has some decisive role also. Okay, agla topic. Now, the key highlights of the ordinance. हमें अब जानना है कि what are the few ordinance के जो कुछ important points, some important points that we can that take it for the pre-perspective that we can do from here. Like, what it was that Delhi Legislative Assembly will not have power to legislate on the subject of services. Now here it was important that services comes under the state list, right? And what are services matters, like what matters are included into services. It relates to appointments and transfers of employee of Delhi government and vigilance, right? So you should know that what are these subjects in of services include, right? Now there is an authority, that National Capital Civil Services Authority. It creates a new statutory authority to make recommendations to LG regarding transfer, posting, vigilance and other incidental matters, right? Now NCCSA, what is the composition of it? That it has CM of Delhi, who shall be the chairperson of the authority, chief secretary and the principal secretary of home department, right? Home department, that is home ministry. You can, in states we use the word department, in central we use the word ministry, right? Now the central government will appoint both principal secretary and the chief secretary. So these are the points that relating to appointment, what are the powers, what is the composition. So these are some things that are important. Other than this, there are various rules that are given into it. You don't have to do it in much broader extent for pre-perspective, because these rules keeps on changing, ordinances keeps on coming, judgments keeps on coming, and UPSC doesn't try to move into the topics that are so dynamic, right? So that is sufficient for this topic. Here it that one extra in extras we have given it ordinance making power of president and governor. You can read it from Lakshmikant. This is a static topic. You can do it from Lakshmikant itself. No need to read it from there. If you are doing static, it will be covered from there only. Now the second topic is Model Prisons Act 2023. Who has prepared it? Ministry of Home Affairs,
Right. Now, Ministry of Home Affairs has prepared the Model Prisons Act 2023. Which act it has replaced? कौन सा act इन्होंने replace किया है? इन्होंने Prison Act 1894 replace किया है, right? जो किसके recommendation था? Prison Discipline Committee appointment by which was appointed in 1836 by Lord Macaulay, and this act, Prison Act 1894, it has defined what is prison. इसको replace करके कौन सा आ दिया गया? Model Prisons Act 2023. इसमें ministry याद रखना बहुत जरूरी है, right? इनमें कुछ add-on points क्या हैं? कि as per constitution, prisons and persons detained therein fall under state list. तो हमें याद रखना, क्योंकि आजकल हम देख रहे होंगे कि in UPSC there are various questions regarding prison, parole. So पहले ये हो सकता है कि ये उतना important ना होता, लेकिन आज के time पे ये points, ये जो prisons related ये चीजें थोड़ी important हो गई हैं. So you can take a look कि हाँ ठीक है, ये state list में है, ये कौन से किसी और कोई चीज किसी और list में है, right? Now here is कि किस year में model prison manual आया था? In 2016, right? Now whip, you can read about whip, what is whip from Lakshmikant. This is just a static topic. Here we are going to have look why it is in news regarding current thing and what are like very few current related things related to whip. Like now, constitution bench in Sif Sena case that ruled that power to appoint, that Supreme Court has ruled that power to appoint whip and a leader rest with the political party and not the legislature party, right? As stated in 10th schedule of the constitution, right? So extras, so here you can say that ki who has the power, it has the political party and not the legislative party. So statement will come, it can like flip the thing that it lies with the legislative party and not with the political party. So you just have to know what it is, right? Now if you want to know more about the case things, you can read it from that descriptive part. Here we have covered that ki what is the factual thing regarding that topic. Like the extras, who has the final decision on the disqualification? Speaker. Speaker is the appropriate authority for this under the 10th schedule. So you have to understand that disqualification of the MPs and MLAs comes under 10th schedule of the constitution. Like, and which law defines the disqualification? Is it like not defines, like considers the disqualification thing is anti-defection law. That obviously if you are reading about static, you will know from 10th schedule. Aap 10th schedule se jaan jayenge. So MLA has the right to participate in the proceedings of the house regardless of the pendency of the pendency of any petition for disqualification, right? So he has the right to participate in the proceedings of the house, right? Now floor test. What is floor test? Floor test is to be conducted by the governor, who conducts a governor only on obtaining objective material to show that the incumbent government has lost the confidence of the house. So floor test is to the government that is there in the ruling, the ruling government is having the confidence. So it is conducted by governor, right? Only if he has obtained that objective material, right? Now the important article in news is Article 142. It is related to Supreme Court, that by inciting this article, Supreme Court ne kya kiya hai ki Supreme Court rules that it can directly grant divorce to couples under Article 14. Article 14 के अंदर वो couples को directly divorce grant कर सकता है, where marriage has irrevocably broken down, dispensing with the period under Hindu Marriage Act 1955. ठीक? So these are the things that Article 142. Basically, this was the news that was there. But Article 142 with respect to static is very important. That various times UPSC has asked questions regarding it. So you should go and read Article 142 from Lakshmikant and or Bayer Act. That what this article is. This is the news. Very rarely this news will come into that. But you should know what the article is. Right? Again, district judiciary. Supreme Court stated that district judicial independence is part of basic structure. So basic structure is not defined. So, but sometimes Supreme Court come up with that this is part of basic structure, like secularism, separation of power, like fundamental, like, you know, violation of basic structure is itself a basic structure. So a lot of things Supreme Court has defined that this is basic structure, this is not basic structure. So now Supreme Court have stated that district independence, judicial independence was that basic structure. Now they have like district judiciary's independence is also the part of basic structure, right? Now here that basic structure, independence of district judiciary, integration in terms of pay, pension and other service condition and separation of power, right?
Now, recusal of judges. Supreme Court judge recused himself from hearing a plea by a former IPS officer. Now, what is recusal? Right. Whenever there is conflict, whenever there is potential conflict of interest, a judge can recuse or withdraw from case to prevent a perception of being biased. जैसे कि अगर कॉन्फ्लिक्ट होगा किसी भी एक सिचुएशन में जिसमें कि कोई ऐसी केस उसके पास सुप्रीम कोर्ट के पास आ रहा है दैट उनको लग रहा है कि इसमें उनको कॉन्फ्लिक्ट फील हो रहा है दैट दे विल बी कंसिडर्ड बायस इफ दे गिव जजमेंट तो वो अपने आप को उससे रिक्यूज कर लेते हैं दैट उससे अपने आप को विड्रॉ कर लेते हैं राइट नाउ हियर आर सम की प्रिंसिपल्स नॉट इट इज नॉट इंपॉर्टेंट दैट मच बट यू शुड नो कंसिडरिंग कि समटाइम्स इफ यूपीएससी कैन आस्क एज यू नो एज यू आर सीइंग दैट यूपीएससी इज आस्किंग सम रैंडम क्वेश्चंस सो दैट माइट justify like you know nemo judex in sua co so that is what does it mean or is it part of it is type of recusal so you just have to read it or just look at it that if it comes then you can mark India has no codified rules regarding recusals so if sometimes ask that if it is asking that does India have rules like codified rules for governing recusals no it doesn't have any rules regarding that And the decision to recuse rests solely in the conscience and the discretion of the judge. So, judge is the ultimate person who have to decide on recusal. Then here are the types of recusal. Automatic recusals where judge himself withdraws from the case. And the second part is when party raises a plea for recusal, highlighting the possibility of bias and the personal interest of the judge of the case. So, when the party that is there, when they raises the plea, then it is not automatic. Otherwise, when it's automatic, it has to be done that automatic judge has only like withdraws himself, right? E-governed state. So Kerala has become the first fully governed e-governed state in India. And Kerala has started e-Sevanam, a single portal for 900 public services. So you don't have to read what 900 and all that. You just have to know e-Sevanam is started in Kerala. And Kerala is the first e-governed state. Agla. Next is World Press Freedom Index 2023. India ki ranking kya hai isme 161. टॉप नॉर्वे आयरलैंड एंड डेनमार्क आर 1, 2 and 3 टॉप 3 पोजीशंस किसने निकाला है ये पेरिस बेस्ड रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स है निकाला दिस हैज बीन आस्क्ड बट समटाइम्स यू कैन नो रीड इट इफ इट्स रिपीटेड इन सम लाइक स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन एंड इट वॉज पब्लिश्ड ऑन वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे दैट ऑन 3rd of May राइट नाउ हियर आर द इंडिकेटर्स इंडिकेटर्स आर नॉट एज इंपॉर्टेंट एज दैट हियर द मेन इंपॉर्टेंट थिंग इज डे एंड हु हैज लाइक ब्रॉट दिस इंडेक्स But you just have to read that index, this indicators. Ki if sometimes it can ask in any case, so we have just put out that information here. Then Supreme Court. Supreme Court has declared that freedom of speech and expression, as well as freedom of trade and commerce, are constitutionally protected under Article 19(1)(a). And just you have to read this. Why we have put it here? It's a static thing like Article 19(1)(a) and Article 19(1)(g). So not 1A and 1G. Just you have to. Read Article 19 completely from Bear Act as well as Lakshmikant. Right. Now, this is the extra information. You just have to read it. This information is not as important. That may not come into examination or chances are very low. You just have to read it for the like information point of view. Now, narco test analysis. Narco test analysis used in that test, which chemical it uses, sodium pentothal. Pentothal and what it is called truth serum and when it is injected into a person starts speaking truth right here it's description what it is and you know and without and it cannot be conducted with or without his or her consent so it has to be the consent has to be there of the person on whom this analysis is going to conduct right which articles are regarding it kaun se article is test se jude hue like you know article 20 right against self incrimination article 21 like you know, your liberty your dignity is important you know in conducting any kind of test to hame wo bhi dhyan rakhna hai ki hum kisi ki dignity kisi ki liberty kisi ki freedom ko wo na kare and this article to aapko pata hi hai ki again these are all static thing why we have mentioned because people don't you know sometimes wo static ko bhul jate wo sirf current always the current will come with in connection with the static thing to aapko static aur current saath mein hi karna hai right so kya ye admissible hoga for the prime as a primary evidence kabhi nahi ye primary evidence ki tarah kabhi nahi hoga but it is collected for to get some help right now polygraph test kya hota hai it measures the blood pressure pulse rate breathing and maine bahut sari cheeze logo jo hain like they are under the doubt area ki ha unke upar kiya jata hai some things to get out to get the evidence unke liye hota hai right
brain mapping test or P300 test. So sometimes it will not have asked brain mapping test. वो क्या बोलेगा कि P300 test क्या है? So you have to understand that brain mapping test किससे related है, तो वही evidence मैपिंग ऑफ रेदर एंड साइकोलॉजिकल बिहेवियर. तो ये ब्रेन एक्टिविटी को मैप करता है, साइकोलॉजिकल बिहेवियर को नहीं करता है. सो दीज आर द थिंग्स दैट आर इंपॉर्टेंट टू कलेक्ट एविडेंस और हमें ये हमारे जुडिशरी को हेल्प करता है, एडमिनिस्ट्रेशन को हेल्प करता है. सो दे कैन यूज सच टूल्स टू गेट द एविडेंस. नाउ पॉलिटी इज कंप्लीटेड, दैट इज एनफ फॉर द प्री पर्सपेक्टिव फॉर पॉलिटी, देर इज दैट इज मोर देन एनफ. सो यू कैन, वॉट यू कैन डू इज रीड इट एंड जस्ट गेट दैट फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आउट ऑफ इट. Why we have given some of the important like descriptive types of information also, because sometimes like when you don't know the context, आपको context नहीं पता होगा तो just वो factual रटने जैसा हो जाएगा. So हमने कोशिश की है कि आपको थोड़ा सा एक background देते हुए उसको एक factual knowledge दे दी जाए. Now we are going to cover international relations. Here we have covered 25 years of Pokhran nuclear test. What was that operation called? Operation Shakti. First nuclear test in Pokhran that was conducted in 18th May 1974. It was named Operation Smiling Buddha. Right. Now this is about this operation. This is enough. Now some extra information about it. Right. Now what is that thermonuclear device? What it is? It is a two-stage device. Fission trigger as the first stage and fusion as the second. So you have to understand that fission is on the first and fusion on the second. Thermonuclear weapons utilize both atomic fusion and nuclear fusion to create explosion. So they use what? If in exam it asks that ki what it use only fusion, it use only fusion. So no, it uses both. And in thermonuclear device, first is fission and second is fusion. So this you have to need. No, nuclear fusion, you know what is nuclear fusion? Like in neutron slam into larger, forcing it to excite and split. In this. Split into two smaller atoms. One big large atom is split into two smaller atoms, then energy is released. And fusion, when two smaller atoms combine to become larger, then it is fusion, and in which the energy is absorbed, right? And the energy that creates huge amount of energy, fusion creates huge amount of energy, and it is several times greater than fission. So which create more energy? Fusion create more energy. You can do it from here. Now United Nations, there are various principal organs of the United Nations: General Assembly, United Court of Justice, Trusteeships Council, Economic and Social Council, Secretariat and Security Council. How many are there? Yeah, six principal organs. So you have to just know six principal organs and you have to remember the name of them, right? This is sufficient. This United Nations was in name, but the static news was there, so I just discussed it here. Now WTO, what it is, it can ask, and it has become like recent important like hot topic for the UPSC, like 85% of the population, 95% of the trade. Such facts are like needed right now to remember. 75% of total merchandise trade. So you just have to remember that. Here are some terms that you need to know about them, that what are these terms, like, you know, sometimes UPSC asks the terms. Most favored nation ensures that country do not discriminate between trading partners, granting them same favorable treatment given to any other member, right? So these are like most favored nation principle, nation treatment principle, and special provision for developing and least developing countries, right? This the GATS allow developing countries on some preferential treatment. So these special provision for developing and LDC. So and who provided, who allow you to do so? The GATT and the GATS, right? So these are the most important MFN and national treatment principle. What is national treatment principle? Ensures that foreign goods and services are treated no less favorably than domestic ones once they enter the members country market. So foreign ko aap domestic ke barabar treat karenge, usse alag treat nahi karenge, unke sath domestic ke sath biasness nahi karenge, right? So this is there. Here are some few key WTO agreements, right? And you have to remember each and every one of them, and you don't have to remember a lot about them, but at least you should know, like agreement on agriculture, intellectual property rights, barriers to trade facilitation agreement, GATS, then TRIMS, like agreement on sanitary and phytosanitary measures. So these things you have to, at least you should need the keyword, that if an exam option comes, that which of the following are the WTO agreements, and you should know ki acha ha theek hai bhi barriers to trade hai, intellectual property rights hai, agriculture hai. So you should know that which are there.
Now, WTO 164 members are there. It has come up with Marrakesh Agreement that established WTO, right? It was established in 1994. So this is complete static. You can just look around it. Uruguay Round was there. Like at the conclusion of Uruguay Round, it was established. So you just have to remember ki, which agreement was there, which round was there, right? In which year it came, how many members are there. India is obviously the part of WTO. So sometimes you have to understand these basic things. No, we tend to forget and hum bhool jate hain, fir wo exam easy mein aa jata hai, and when the, you know, keeps getting confusing. Acha ye tha Uruguay round tha, Marrakesh agreement tha, right? Now 49th summit of G7 group was recently held in Hiroshima, that is in Japan, and India gave 10 point action plan. Who gave? India gave. Related will not be coming. 10 point action, you should remember where it was held, Hiroshima in Japan. Major outcomes, here are some major outcomes that came out of it. See, basically all are not important. What is important is like Hiroshima action statement, which is on food security. What is their target on net zero emission? Unka kya target hai 2050 tak, and global warming ko kahan kis temperature tak rokna hai? 1.5 degree Celsius tak, right? Now here are G7, G8 and G20. You have to remember these countries. This is the best representation that you can easily remember. Basically, this will not come G8. It's rarely going to come. So most important is G7, and more than that is G20, right? So just remember them. EU is not the member, right? But they attend the annual summit. G7 members, again, that it was there in, like, you know, our VC of WTO, 85% of the population and all that. Similarly, here it is representing G7 facts, right? 25% of global carbon dioxide emission, like, you know, 45% of GDP, 1/10 of world's population. So just remember these facts. If it comes into state, it is not going to come in one liner question. It is always going to come in statement based question. So if it comes, you are in a comfortable position to remember. Like, and also only cover important, like G7, WTO, like these type of groups that are really, really important, right? Now ADB country partnership strategy 23 to 27. So with whom India has done the partnership of country partnership strategy? ADB and India, right? And this is in cost sharing arrangements. ADB is going to have 70 and the country will have the 30. So 70 is to 30. This is again the static thing about ADB. You just have to see India is a member of it, right? India is a member when it was established, you know, who has the highest shareholding. So USA and Japan has the highest shareholding at 15.6%. You don't have to remember what is the India's shareholding, but if you can see, if you want to, you can just see highest. You have to remember India is member of it, in which you can see that is it only having members from Asia. And it was asked in UPSC in past year, aapne dekha hoga UPSC mein question pooch chuka hai ki isme sirf India ke hi, Asia ke hi members hain. Nahi, to sirf isme Asia ke members nahi hai, isme Asia ke bahar ke bhi members hain. So you can see from here also, right? 19 outside Asia Pacific se bhi bahar ke hain. India is a founding member. Yes, India is a founding member. Here are some important reports that are released by ADB. Kaun se? Asian Development Outlook, Asian Economic Integration Report, and Key Indicators of Asia and Pacific 2022. So these reports are important reports. You have to remember them. Then Quad I2U2. What is I2U2? India, Israel, UAE and USA. You have to remember the full form. Sometimes hum log kya sochte hain ki aise easy questions nahi puchega. This is like so obvious. But in exam, sometimes UPSC asks. And what happens there is, like, if we do not know exact, sometimes we tend to forget and we get confused. Wo nahi hona hai. So in easy questions ko ek bar zarur dekhna hai. This is a West Asia map, very important map. Agar aapne previous year paper dekha hoga, aapko pata hai ki ye kitna important hai. Isme har cheez, isme like important waterbird, Black Sea, Mediterranean Sea, Red Sea, Persian Gulf, Gulf of Oman, Gulf of Aden, Red Sea, Caspian Sea. And important countries, what are the boundary countries related to these seas? We have also covered on our channel ki aapne dekha hoga, agar aap playlist mein jayenge to aapko in seas ke boundary countries ek saath ek playlist mein mil jayenge. To aap wahan par jaake ek hi baar un sab ka ek with trick milenge. To aap wahan par jaake wahan se unko us trick ko aap note down kar sakte hain aur directly wahan se trick ke through yaad kar sakte hain taki aapko yaad karne mein aasani ho. यहां पर क्वाड ITU समिट जो समिट हुआ है, ये सिक्स एरियाज ऑफ कॉपरेशन है. यू हैव टू रिमेंबर दिस सिक्स एरियाज ऑफ कॉपरेशन, राइट?
it is not going to ask, but for the safe purpose, if you can see it, it's not water, energy, transportation, space, health and food security. Here outside kya hai, transportation or space, like these are things which like sometimes like you know hota nahi ki hum space mein bhi karenge ki nahi karenge. Sometimes it's like artificial intelligence ya energy, inhi cheezon mein hum sochte hain. Six areas of ye important hai, theek. To ek space yaad rakhiyega, transportation yaad rakhiyega. Indian Pacific Island Countries PIC, थर्ड फोरम ऑफ इंडिया पैसिफिक आइलैंड कोऑपरेशन समिट कहां पर हुआ था? इट हैपेंड इन पैपुआ गिनी, राइट, एंड इन इट्स कैपिटल, राइट, मोरिसबाय, दैट पोर्ट मोरिसबाय. यू हैव टू पीएनजी. अब प्रोनाउंसिएशन थोड़ा ऊपर नीचे होता है सर, अफ्रीकन कंट्रीज में है ऐसा, तो आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, बट आपको ये फैक्ट पता होना चाहिए बस कि आपने ऑप्शन देखा, आपने मारा, खत्म. इंडिया ने ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है, 12 पॉइंट डेवलपमेंट प्लान किया है, लेकिन अगर आपको कभी कंफ्यूज ना हो तो मैंने यहां पर इसलिए लिख दिया है कि यू शुड गेट व्हाट इज देयर इंपॉर्टेंट, दैट मिनिमम इंपॉर्टेंट भी है तो आप बस आपके पास होना चाहिए. यहां पर 12 पॉइंट डेवलपमेंट प्लान है और एडीबी, नॉट एडीबी, इन दिस 49 समिट यू हैव 10 पॉइंट एक्शन प्लान. तो आप कंफ्यूज ना हो, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू दिस. G7 वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट. Now this is that information regarding PIC, Forum for India Pacific Island Cooperation. It was launched in 2014. How many members are there? 14. You have to remember 14 members. It can be asked, ye pucha ja sakta hai. There is no doubt that UPSC will can't ask these questions, right? Pacific Island kaun sa hai? Three major islands. This is that most important. More than this, this is more important. These three islands, Melanesia, Micronesia and Polynesia, you have to important remember this. These are like very important, right? You can see this map also, where it is located, you know, aise bhi mapping aapko karni hai. We will be coming with more mapping type videos, so you can get, but aap self pe bhi unko dekhte rahiye. India European Free Trade Association, EFTA trade pact, right? So EFTA, whom do with India sign with EFTA, free trade association like thing with Europe, right? Free trade association with Europe. This is, and what it is, what is like trade and economic partnership agreement. It is a trade and economic partnership agreement. What it is a free trade agreement between India and members of EFTA. Who are the members of EFTA? This is very important. Iceland, whatever this is, and Norway and Switzerland. Largest thing, you can just get this here, right? India is the ninth largest trading partner of EFTA. That is, ये बहुत important है, EFTA के कौन-कौन से members हैं? NATO plus 5, very important, very, very important thing. Who are the countries? NATO, if you are important, if you are remembering it, it is important, you should, important, who, which is the latest country to join it? Please, which is the latest country to join it? Give in the comment section, आप मुझे comment section में बताइए, कि latest country कौन है जिसने NATO को join किया है, right? But, plus 5, what it is? Plus 5 is more important. Australia, New Zealand, Japan, Israel and South Korea. Very important, right? Now, major non-NATO ally, which is MNNA status, right? It is designation under US law. So, ye kiske under US ka hai? Unhi ka rehta hai. Is India part of it? India is not. MNNA. India nahi hai. Inka ye defense, trade, security, cooperation, ye security ke liye jo dete hi hai. NATO mein kitne members hai? 31 member military alliance hai with 29 European nations and 2 American nations, which are 2 US plus, right? Okay. Israel-Palestine conflict. Now, mass displacement. Now, this term is important. Whenever this such term come, you have to recognize it is Israel and Palestine conflict. From land that was to become Israel is known as Nakba. It was originally known as Nakba initially. Like in 1977, after Balfour Declaration by Britain aimed to establish national home for Jewish people in Palestine. So with which declaration it happened? Balfour Declaration. India has adopted de-hyphenation policy. What is de-hyphenation policy? It is an international relation policy in which you are having the equal relation or balancing the relation between the two countries, in which one, that two countries doesn't have a good relation. Like in this, India is having a good relationship with Israel on its own merit, independent and separate from India's relationship with Palestine. So this is de-hyphenation policy. This is again an important map. You have to remember these maps. Few important like Haifa, like you know, Lebanon
boundary countries, Sea of Galilee, Dead Sea, you know, Jerusalem, West Bank. So these are very important. You have to remember, because it comes, you know, it comes in examination in like boundary countries, which are in which country these locations are like related to. So you have to remember, just see this map, right? Okay, advance notices, it is US related advance notices on tariff changes and export restrictions for IPEF, right? So advance notices related to which country? US, that's it. Like, and again, US-led economic grouping, IPF is US-led economic grouping with 14 partners. How many partners are 14? Does India is there in it? Yes, India is there in it. Again, this is not as important. You have to remember, for I have given you, because such facts was covered initially. So, yahan par bhi maine socha ki aapko ek ye fact de diya jaye. आपको क्या करना है कि मेनली आपको WTO, G20 इन चीजों पे ज्यादा फोकस करना है, rather than की दीज लाइक माइनर ऑर्गेनाइजेशन, राइट? सो IPF में IPF नॉट रिक्वायर्ड, उनको चार पिलर होते हैं टोटल, उनको चारों पिलर ज्वाइन करने की जरूरत है नहीं. इंडिया ने कौन सा पिलर ज्वाइन नहीं किया? इंडिया हैज नॉट ज्वाइंड द ट्रेड पिलर, उन्होंने ट्रेड पिलर को ज्वाइन नहीं किया है. नाउ वर्ल्ड बैंक लॉन्च्ड रेडी बी रेडी प्रोजेक्ट, बिजनेस रेडी, दैट इज बी रेडी प्रोजेक्ट. तो बी रेडी प्रोजेक्ट किसने लॉन्च किया है? वर्ल्ड बैंक. ये किससे रिलेटेड है? इट इज रिफ्लेक्ट्स अ मोर बैलेंस्ड एंड ट्रांसपेरेंट अप्रोच टुवर्ड्स इवैल्यूएटिंग कंट्रीज बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट. ये किसकी जगह पे आया है? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रिपोर्ट है ना, yes, वो था, उसको स्क्रैप कर दिया गया, अब उसकी जगह ये किया जाएगा, अब वो नहीं आएगा, राइट? फर्स्ट कब पब्लिश होगा? 2024 में, दैट्स इट. एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक, क्या अनाउंस उन्होंने किया है? इफकैप क्या है? इनोवेटिव फाइनेंस फैसिलिटी फॉर क्लाइमेट इन एशिया एंड पैसिफिक. इनिशियल पार्टनर्स कौन कौन थे? ये आपको सिर्फ इनिशियल पार्टनर्स ही मेन याद रखने हैं, जिसने ये याद रखना है कि इंडिया नहीं है, ये ज्यादा जरूरी है, और यूएसए है. बहुत मेजर कंट्रीज है ना, जब इतना ज्यादा नीश कोई चीज आती है उसमें आपको क्या होता है कि बहुत ज्यादा नीश के अंदर बहुत ज्यादा माइक्रो टॉपिक नहीं देखना होता, उसमें मैक्रो ही देखना है. जैसे यूएसए है, इंडिया नहीं है, और ये किसने लाया है? एडीबी ने लाया है इसका, बस, ठीक है. अब इसमें क्या है कि दिस इज द फर्स्ट टाइम एनी मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक हैज अडॉप्टेड प्रोग्राम ऑफ दिस काइंड. नहीं पूछ सकता, लेकिन फर्स्ट टाइम है, तो कहीं अगर ये स्टेटमेंट वैल्यूज में आ गया, यू जस्ट हैव टू मार्क यस. मल्टीप्लायर इफेक्ट ये इकोनॉमी का टर्म है. यू हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज मल्टीप्लायर इफेक्ट, कि अगर आप एक रुपया कहीं पर लगाते हैं तो उससे आप 5 रुपए कमा सके, 10 रुपए कमा सके, मतलब उससे मल्टीप्लाई हो सके वो चीज. सेम वही चीज है कि फॉर एवरी $1 ऑफ गारंटीज एडीबी विल बी एबल टू एक्सेलरेट अप टू $5 in much needed climate finance, right? So this is more related to climate. World Bank president, first bar Indian icon, Ajay Banga, uske appoint hue hain. This is factual question, might not ask, might ask. So just read it. Washington Declaration, kis se related hai ye? Washington Declaration, it is on the 70th anniversary of US-South Korea bilateral relations, right? Both signed the Washington Declaration and advocates for nuclear deterrence policy in the region, aiming for balance of power dynamics against North Korea. So, US and South Korea ke beech mein hai. Bas ye aapko pata hona chahiye, Washington Declaration. International Organization for Migration. Amy Pope of USA set to become the first woman to head IOM. Part of United Nations system ka ye part hai, International Organization. Yes, Organization for Migration. Kya ye part hai United Nations system ka? Yes. India is a member? Yes. Right? 6th Indian Ocean Conference, IOC, jointly organized by Bangladesh Foreign Minister and India Foundation. It is an organization in India and Bangladesh Foreign Ministry. इन्होंने कौन सा किया? 6th India Ocean Conference. तो ये बहुत जरूरी है, आपको ये पता होना किसने ऑर्गेनाइज किया है. इसका थीम क्या है? Peace, Prosperity and Partnership for Resilient Future. Right? ये आपको इतना करना है. उसके बाद ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, Security and Growth for All in the Region, सागर. राइट, इसकी की एक होता है ना कि इसके ही, इसी को प्रमोट करने के लिए ये किया गया है. सागर है क्या? ये 2016 में लॉन्च हुआ था. किस चीज के लिए लॉन्च हुआ था? टू प्रमोट कोऑपरेशन अमंग स्टेट एक्टर्स एंड क्रिएट्स एन एनवायरनमेंट फॉर पीस एंड स्टेबिलिटी इन दिस रीजन. राइट, सिल्क वर्म ईटिंग स्ट्रेटेजी. व्हाट इज सिल्क वर्म ईटिंग स्ट्रेटेजी? इट इज अ ग्रेजुअल इंक्रोचमेंट बाय कंट्री. इट इज लाइक इंटरनेशनल रिलेशन स्ट्रेटेजी और पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी दैट इज अप्लाइड इन इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इन जियो पॉलिटिक्स. राइट, what is happening into it? It that gradual encroachment by a country by successfully making inroads in another country, right? This is like encroachment of other country. In which regard this has been used? Russia, Ukraine, and it has been happening a lot of at a lot of places, but basically it has been used in that sense.
It has been equivalent to Western notion. It is Chinese equivalent. So it is of silver meeting strategy. It is a Chinese thing, and how it has been used in like Ukraine-Russia war also, that they have been like, you know, getting into making inroads into Russia, into Ukraine. Russia is making inroads into Ukraine, and in many other places it is happening. Western notion iska kya hai? Salami slicing tactic. What it is? It is divide and conquer tactic, which was coined by Hungarian communist Matthias Rakosi, right? Come, that's all for IR. Now we will discuss about economy from next slide. Thank you for watching. Now we are moving on to economy. IR के लिए आपको इससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत है नहीं. जो कीवर्ड जो बेसिक मतलब आपको ज्यादा ही इसमें कवर्ड है. यू हैव टू बी इसमें भी आप अगर चाहें तो कुछ चीजों को अवॉइड कर सकते हैं, यू नो, कंसीडरिंग कि आपको क्या लगता है कि इंपॉर्टेंट नहीं है. बट लाइक ये एक कॉम्प्रिहेंसिव है कि आपको फिर से मैगजीन प्री के लिए ना उठानी पड़े. कभी कभी क्या होता है कि एंड में हम पीटी करते हैं, उस पीटी को एंड में करने में हम रिवाइज नहीं कर पाते. तो ये हमारा एक इनिशिएटिव है कि आपको शुरू से ही वो प्री वाला चीज पीटी के लिए आपको पीटी का इंतजार ना करना पड़े. आप यहीं से प्री के लिए पढ़ते चलें और आप उसको बस रेगुलर बेसिस पर रिवाइज करते चले. पीडीएफ यू विल गेट द पीडीएफ बट आफ्टर सम आफ्टर अ वीक बट ऑन द टेलीग्राम चैनल. सो टेलीग्राम चैनल लिंक विल बी देयर. जॉइन आवर टेलीग्राम चैनल दैट एज सून एज यू गेट द पीडीएफ यू जस्ट टेक द प्रिंट आउट ऑफ इट. बट व्हाट आई वुड से दैट कि रादर देन पीडीएफ नो इफ यू इफ यू आर लिसनिंग टू इट राइट आप इसका नोट्स बना लीजिए. आप इसका नोट्स अगर बना लेंगे ना साथ में इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स का कि हाँ ये है ये है ये है, तो आपको ये याद भी रहेगा फ्यूचर में. राइट नाउ लेट्स कम टू इकोनॉमी. दैट कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया एक्ट अमेंडेड अमेंडेड कंपटीशन कमीशन 2023 जो एक्ट है इसने 2002 के एक्ट को अमेंड कर दिया है. राइट अमेंडेड डेफिनेशंस इन द एक्ट. डेफिनेशन ऑफ द कॉम्बिनेशन. कॉम्बिनेशन का डेफिनेशन अमेंड किया गया है. रिडक्शन ऑफ द टाइम लिमिट ऑफ द अप्रूवल ऑफ द फ्रॉम 210 डेज टू 150 डेज. इज सीसीआई इज नाउ रिक्वायर्ड टू फॉर्म अ प्राइमरी फेसियर opinion on the combination within 30 days. This is not very important. You just have to remember the second point, right? And the first point basically, right? Third and fourth point are given that if you want to read, these two points are not that important. You can leave them, right? Grievance redressal penalty provisions. Limitation period for filing information within 3 years. पेनाल्टी बेस्ड ऑन ग्लोबल टर्नओवर. सो वो तो कौन से के बेसिस पे है, प्रॉफिट के बेसिस पे है, लोकल टर्नओवर, ग्लोबल टर्नओवर, राइट. एंड इन विच मिनिस्ट्री सीसीआई इज. इन मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स. कंज्यूमर वाला से आप हो सकते हैं, बहुत चीजें हो सकती है, आपको कॉर्पोरेट अफेयर्स डालना है, राइट. कंपोजिशन सीसीआई का चेयरमैन एंड टू टू मिनिमम टू एंड मैक्सिमम सिक्स अदर मेंबर्स टू बी अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. तो टू टू सिक्स मेंबर्स हो सकते हैं. टर्म्स कितना होता है, 5 years और age of 65 whichever is earlier. They are eligible for reappointment. So this is very important. Now transition from London interbank offer rate, that is LIBOR, say to usse hum ab transition kar rahe hain, right. So RBI has issued advisory to the banks and other RBI regulated entities asking them to take steps to ensure complete transition away from LIBOR and MIFOR, right, will be phased out by June, right. What is MIFOR? MIFOR is a domestic interest rate benchmark is presently published by FBIL, right? Financial Benchmark India Private Limited, and FBIL is regulated by RBI. What is benchmark rate? What is alternate reference rates? Benchmark rate kya hai? LIBOR is a global benchmark interest rate at which major global banks lend to another in international interbank. एक दूसरे को मतलब interbank में जो आप loan देते हैं तो उसके ऊपर जो interest rate लगता है वो मान सकते हैं. Alternate reference rates. ये क्या है? RBI established a system of alternate reference rates that allow banks to choose rates from the basket of currencies rather than British pound for international financial transactions. तो अपने जो basket of currencies different मतलब basket of currencies में multiple currencies के में वो आप choose कर सकते हैं. सिर्फ एक पे उनको depend नहीं रहना पड़ेगा. तो this is alternative reference rates, right? This is very important term. Over the counter market, a decentralized market in which market participants trade stocks, commodity, currencies or other instruments directly between two parties and without a central exchange or a broker. ये कुछ नहीं लगता है. Over the counter आप directly मतलब broker के बिना कर सकते हैं, right? Fallback clause क्या होता है? RBI has pushed for the insertion of fallback clause in all remaining legacy financial contracts that reference with reference of LIBOR or MIFOR. What is fallback clause actually? Fallback clause refers to an agreement for revised consideration when the reference rate is no more published. Important for transparency and consistency. इसके लिए important होता है. तो
ये चीज आपको फॉल बैक क्लॉज किससे रिलेटेड है, क्या है, बेसिकली रिलेटेड किससे है, ये आपको पता होना चाहिए, राइट right? कि मतलब आपको ये रहे कि हाँ ये पूछ दिया, ठीक है, इसका डेफिनेशन भी पता होना चाहिए जो दिया हुआ है, ओवर द काउंटर मार्केट का भी डेफिनेशन पता होना चाहिए आपको जो ये दिया हुआ है, राइट. नो दिस लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम, LRS स्कीम, राइट, ये क्या है, ये कब आया, क्या हुआ, तो इस स्कीम के बारे में आपको बेसिकली पता होना चाहिए. This was introduced in 2004. What was the primary objective of LRS? Is to liberalize the existing foreign exchange regulations and facilitate smooth transfer of funds abroad by the Indian residents. Right? इसमें क्या है? Under LRS, all residents individuals are allowed to freely submit $250,000 per financial year for any per financial year. इस चीज के लिए. Individuals require the RBI's prior permission to make any remittance above this threshold. स्कीम इज नॉट अवेलेबल टू कॉर्पोरेट पार्टनरशिप फर्म्स, HUF एंड ट्रस्ट. तो ये बोला कि क्या सबके लिए अवेलेबल है? नहीं, सबके लिए अवेलेबल नहीं है. कुछ लोग हैं जिनके लिए अवेलेबल नहीं है. रेमिटेंसेस कैन बी मेड इन एनी फ्रीली कन्वर्टेबल फॉरेन करेंसी. तो ये क्या किसी मतलब एक ही करेंसी में बोलेगा, नहीं सिर्फ डॉलर में होगा या सिर्फ इसमें, नहीं, किसी भी में ही हो सकता है. जो फ्रीली कन्वर्टेबल फॉरेन करेंसी होगा उसी में होगा, ठीक ना. और इसमें जो न्यूज में क्या था, इसमें Under RBI's LRS, the Finance Ministry has included overseas use of credit card by Indian resident within this $250,000 limit. पहले क्या था, सिर्फ डेबिट था, अभी इसमें क्या आ गया है, क्रेडिट. तो बोल रहा है कि नहीं सिर्फ डेबिट कार्ड को ही इंक्लूड करते हैं, तो नहीं, आपको अब क्रेडिट कार्ड को भी कर दिया गया है, राइट. तो यहां पर आपको लिखा गया है, ये पहले से है डेबिट कार्ड, अब आपको क्रेडिट भी आ गया. टैक्स कलेक्टेड एट रिसोर्स, ये क्या होता है, टैक्स कलेक्टेड बाय द सेलर ऑफ सिलेक्टेड गुड्स एंड सर्विसेज फ्रॉम द बायर एंड इन फॉरेन रेमिटेंस ट्रांजैक्शन, दिस टैक्स इज कलेक्टेड व्हेन इंडिविजुअल सेंड्स मनी अब्रॉड. तो कब होता है, जब सोर्स पे होता है, जब आपको पैसा, जैसे आप इंडियन रेसिडेंट हैं और आप पैसा बाहर भेज रहे हैं. यहां पर आपको एक चीज और इंपॉर्टेंट होगी, ये इंडियन रेसिडेंट्स है, मैं आपको ये इंडियन रेसिडेंट्स है, सिटीजन्स नहीं है. तो ये रेसिडेंट्स, सिटीजन्स ये क्या होते हैं, इनके बीच में डिफरेंशिएशन क्या होते हैं, आपको पता होना चाहिए कि क्या डिफरेंस है दोनों में, रेसिडेंट में, सिटीजन में. तो यहां पर सिटीजन नहीं है, रेसिडेंट है, आपको वो देख लेना है. उसके बाद तो ये चीज है कि जब आप पैसा रेसिडेंट बाहर भेजता है तो उस समय जो टैक्स लगता है सोर्स पे, एट सोर्स, तो वो उसको बोलते हैं टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स. तो किससे रिलेटेड है, आपको ये पता होना चाहिए. यूनियन बजट 2023-24 में, इस साल के जो बजट में क्या हुआ है, 5% TCS फॉर फॉरेन रेमिटेंसेस एक्सीडिंग ₹9,00,000 टूवर्ड्स एजुकेशन एंड. तो ये अभी कितना कर दिया है, फॉर रुपीज अगर 7,00,000 से ऊपर होता है, 7,00,000 से अगर होता है तो कितना लगेगा, 5% TCS. ये हो गया इंश्योरेंस सेक्टर. IRDAI हैज इशूड ड्राफ्ट गाइडलाइंस फॉर बीमा वाहक, फोकस ऑन एनहांसिंग इंश्योरेंस इंक्लूजन, उसकी पेनिट्रेशन को, कि ज्यादा लोग इंश्योरेंस के कवरेज में आए, उसके लिए है. इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, बीमा ट्रिनिटी. अब इसमें तीनों के बारे में पढ़ना जरूरी है, बट आपको सबसे पहले पता करना है कि ये तीनों नाम बहुत जरूरी है, बीमा सुगम, बीमा विस्तार, बीमा वाहक. बीमा वाहक क्या, जो कैरियर होते हैं, वुमेन सेंट्रिक वर्कफोर्स इन ईच ग्राम सभा, ये बहुत जरूरी है. बीमा वाहक, दिस इज वुमेन सेंट्रिक. बीमा विस्तार, A bundle risk cover for life, health and property and casualty for accidents. And Bima Sugam, platform to integrate insurers and distributors on one platform. तो ये मतलब कि सुगम मतलब क्या, easy करना काम को, मतलब सबको एक platform पे लेते आएगा, one stop for customers, right? Insurance penetration and insurance density, ये बहुत important term है, लोग confused रहते हैं, आपको ये बताना चाहिए. Penetration क्या है, ratio of total insurance premium to gross GDP in a year. तो total insurance अपॉन जीडीपी, ये आपका है. इंश्योरेंस डेंसिटी क्या है, रेशियो ऑफ टोटल इंश्योरेंस प्रीमियम टू होल पॉपुलेशन. तो टोटल इंश्योरेंस टू पॉपुलेशन, तो एक जीडीपी से है, ये जीडीपी से है, ये किससे है, पॉपुलेशन से. तो आपको ये पता होना चाहिए. आईडीआई किसकी मिनिस्ट्री के अंदर है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, स्टैट्यूटरी बॉडी है. गवर्नमेंट रेज्ड एफडीआई इन डोमेस्टिक इंश्योरेंस फ्रॉम 74% From 49%. ये किस इकोनॉमिक सर्वे में हुआ था, पिछले साल के इकोनॉमिक सर्वे में हुआ था, आप जाके पढ़ सकते हैं. अब पिछले साल का इकोनॉमिक सर्वे आप पढ़ेंगे तो उसमें ये मिल जाएगा आपको. एंड नो डाउट यूपीएससी कैन आस्क फ्रॉम प्रीवियस, यू हैव टू बी वेरी मच बी अपडेटेड. दैट्स व्हाई हमने किया कि इस, अब आपको मंथली के लिए टेंशन में लेने की जरूरत नहीं होगी, आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी कुछ पढ़ सकते हैं, उसके लिए भी हम कुछ लाने वाले हैं, बट राइट नाउ वी आर गोइंग विद दिस ओनली. आईडीआई का जो गोल है, इंश्योरेंस फॉर ऑल बाय 2047. कब तक, बाय 2047. श्योरिटी बॉन्ड्स, व्हाट आर श्योरिटी बॉन्ड्स, दीज आर द टाइप ऑफ इंश्योरेंस पॉलिसी प्रोटेक्टिंग पार्टीज इन्वॉल्व्ड इन ट्रांजैक्शन और कॉन्ट्रैक्ट फ्रॉम पोटेंशियल फाइनेंशियल लॉसेस ड्यू टू ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट
और अदर टाइप्स ऑफ नॉन परफॉर्मेंस. तो ये क्या होता है कि एक इंश्योरेंस पॉलिसी है जो पार्टीज को बचाता है कब जब बीच में कोई फाइनेंशियल लॉस हो सके, किसके वजह से, जब कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच कर रहे या अदर टाइप ऑफ नॉन कोई चीज अगर परफॉर्म नहीं कर रही है तो जो फाइनेंशियल लॉस है ना उसको बचाने के लिए. तो ये एक रिस्क मिटिगेशन टूल है कि रिस्क को कम करने के लिए. ठीक, ये आपको पता होना चाहिए व्हाट इज श्योरिटी बॉन्ड्स. एक चीज आप लोग को एक और चीज बतानी है, इसमें बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में कि हु इशूड फर्स्ट श्योरिटी बॉन्ड्स, राइट, विच मिनिस्ट्री इशूड, विच मिनिस्टर इशूड और विच मिनिस्ट्री इशूड. आप अगर आप पढ़ते हैं, आप उसको गूगल पे सर्च करें, देखें, तो आपको भी इससे होगा कि हाँ ठीक है आपने टॉपिक तो पढ़ लिया, उससे रिलेटेड जब आप सर्च करते हैं तो चीजें याद रह जाती हैं. राइट, सो डू इट. रियलाइजेशन इन इंडिया, इसका डिफिनेशन बहुत जरूरी है. आजकल आपसे जैसे कभी स्टेट का पूछ देता है, कभी लिबर्टी का पूछ देता है, कभी, तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि डिफिनेशन क्या है. अभी जनरली क्या होता है कि जो ये टर्म है इसका मतलब ये होता है कि ओपनिंग ऑफ रूरल एरियाज टू रिन्यू न्यू रूरल जनरेशन जॉब्स फार्म्स, ये जनरली होता है. लेकिन डेवलपिंग कंट्री लाइक इंडिया में क्या होता है ना कि जो वर्क फोर्स है ना वो शिफ्ट टू रूरल इंडिया एंड फिर उसके बाद प्रॉब्लम क्या होती है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ स्लो हो जाती है, गिविंग राइज टू द पॉवर्टी लेवल्स एंड इट इज अपोजिट टू द वर्चुअस साइकिल ऑफ ग्रोथ. तो दूसरी जगह वो एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है इंडिया में या एक डेवलपिंग कंट्रीज में जनरली एक नेगेटिव एस्पेक्ट है. तो आपको पूछ सकता है कि वेस्टर्न मॉडल का और इस मॉडल में डिफरेंस क्या है, या आपसे ये पूछ सकता है कि इंडिया के लिए क्या इसका मतलब है. तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंडिया के पर्सपेक्टिव में और जनरल पर्सपेक्टिव में दोनों का क्या डिफरेंस है. फूड स्टोरेज इन इंडिया, यूनियन कैबिनेट हैज अप्रूव्ड द कॉन्स्टिट्यूशन एंड एम्पावरमेंट ऑफ इंटर मिनिस्ट्रियल कमिटी फॉर द फैसिलिटेशन ऑफ वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ग्रेन स्टोरेज प्लांट प्लान इन कोऑपरेटिव सेक्टर. और ये विलेज लेवल पीएससी जो विलेज लेवल कोऑपरेटिव है हेडेड बाय स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स. तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो पीएससी है ना ये एक स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स इसको हेड करती हैं. ठीक है, एंड इन्वॉल्व शॉर्ट टर्म लेंडिंग, राइट, शॉर्ट टर्म लेंडिंग जिसको क्या कहा जाता है, क्रॉप लोन्स. तो क्रॉप लोन्स कौन देता है, पीएससी. देन सिटीज 2.0, सिटी इन्वेस्टमेंट्स टू इनोवेट इंटीग्रेट एंड सस्टेन सब कंपोनेंट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्मार्ट सिटी मिशन, उसका कंपोनेंट है. प्रोग्राम ऑफ मिनिस्ट्री कौन से मिनिस्ट्री का है, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स. एंड देन दिस इज अगेन दिस इज फॉर जर्मनी ईयू एंड दिस इज अंडर अगेन मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स. इन तीनों ने मिलकर इस सिटीज प्रोग्राम को स्टार्ट किया. तो आपको सबका नाम याद नहीं रहना, लेकिन हाँ एक आपको याद रहना चाहिए कि एक जर्मनी का है, एक ईयू का है एंड एक मिनिस्ट्री. मेन आपको सबसे पहले ये याद रहे और ईयू याद रहे, तो आपका मेजर काम हो गया. सरप्लस ट्रांसफर बाय आरबीआई, रीजन फॉर राइज ऑफ सरप्लस. अब आपसे इकोनॉमी में कई बार यूपीएससी में क्वेश्चन पूछ लेता है कि विच ऑफ द फॉलोइंग्स आर द रीजंस, यू नो, कि ऑप्शन बताइए कि जो सरप्लस का रीजन है या इन्फ्लेशन का रीजन है, या मतलब इन्फ्लेशनरी पॉलिसीज कौन कौन सी हैं, एक्सपेंशनरी या कॉन्ट्रैक्शनरी. तो उस चीज के लिए कि क्या क्या रीजन हो सकते हैं, इंक्लूड्स हायर अर्निंग्स ऑन सेल्स ऑफ फॉरेक्स, बेटर रिटर्न्स ऑन फॉरेक्स इन्वेस्टमेंट्स इन यूएस ट्रेजरीज, रिवैल्यूएशन ऑफ फॉरेक्स एसेट्स, एडजस्टमेंट इन रिजर्व्स, राइट, एज पर जलान कमेटी रिकमेंडेशंस, राइट. तो इन दिनों जलान जो कमेटी उनकी रिकमेंडेशन पे ये दिया गया है सरप्लस. ठीक है, ये यहीं तक है. ये किसके बेसिस पे दिया गया है, ये दिया गया है इस कमेटी के बेसिस पे, और ये जो ये है ये यहीं तक है. ठीक, आरबीआई इज नॉट रिक्वायर्ड, जो रीजन है मतलब ये यहीं तक है, राइट. आरबीआई इज नॉट रिक्वायर्ड टू पे इनकम टैक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर स्टेटमेंट में दे दिया तो यू हैव टू नो. RBI's total expenditure is significantly lower than its total net interest income, thereby generating surplus. Surplus over. However, after Malegaon committee recommendation and later under the revised committee by Vimal Jalan, that the transfer of surplus of government is increased. तो आपको पता होना चाहिए कि Malegaon committee किससे related है, Vimal Jalan committee किससे related है, और जो भी इसमें facts हैं, you just have to remember them. आप उसको read करिए. इसीलिए इसको एक factual meaning बनाया गया कि हाँ ठीक है, मतलब ऐसे ऐसे बस डाल दिया गया. इसको एक स्टेटमेंट भी दिया गया कि ताकि आपको थोड़ा सा तो आपको एक ये बैकग्राउंड कॉन्टेक्स्ट पता चले, नहीं तो अगर इसको बिल्कुल बस फैक्ट देना हो तो ये और भी कम हो सकता है, राइट. क्लीन रोड पॉलिसी इंट्रोड्यूस्ड इन 1999 सीक टू प्रोवाइड पब्लिक गुड क्वालिटी करेंसी नोट्स एंड कॉइन्स विद बेटर सिक्योरिटी फीचर्स. तो ये क्लीन नोट पॉलिसी किससे रिलेटेड है, आपको ये पता होगा कि गुड क्वालिटी करेंसी नोट्स होना चाहिए और कॉइन्स विद बेटर सिक्योरिटी फीचर्स, व्हाइल सॉइल नोट्स आर विड्रॉन फ्रॉम द सर्कुलेशन. लीगल टेंडर किससे है, करेंसी से रिलेटेड होता है कि आपको एक लॉ है, मतलब लीगली आपको एक्सेप्ट करना है. नोबडी कैन डिनाय द एक्सेप्टेंस ऑफ द लीगल मनी दैट हैज बीन प्रिंटेड और लाइक इशूड बाय द गवर्नमेंट. सबसेट ऑफ करेंसी दैट होल्ड्स लीगल रिकॉग्निशन एज लेजिटिमेट पेमेंट मेथड, इट कैन बी लिमिटेड और अनलिमिटेड इन कैरेक्टर. तो जो कॉइन्स होते हैं वो लिमिटेड होते हैं लीगल टेंडर, और करेंसी जो होते हैं वो अनलिमिटेड होते हैं. तो आपको ये रिवर्स कर सकता है, तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है. रिपोर्ट ऑन करेंसी एंड फाइनेंस,
who has released RBI. Components of RBI Forex Reserve, कौन कौन से components हैं RBI Forex Reserve के? Foreign currency assets चार होते हैं basically. Foreign currency, gold, SDR. SDR किससे related है? IMF and reserve position in IMF. ये दोनों ही हैं. ठीक है, ये आपको यहां पर लिखा भी हुआ है. Expected credit loss, loss, loan loss provisioning framework. एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस किससे है? कि जो लोन लॉस प्रोविजनिंग फ्रेमवर्क है उससे रिलेटेड है. आरबीआई ड्राफ्ट गाइडलाइंस प्रपोजिंग अडॉप्शन ऑफ ईसीएल अप्रोच फॉर क्रेडिट इंपेयरमेंट. ईसीएल मेथड टू असेस एंड एस्टिमेट लॉसेस ऑन क्रेडिट गिवन बाय बैंक बिफोर एसेट टर्न्स बैंक्स. तो वही है कि जब आप देते हैं ना, जब आपको उनको लोन किसी को दे रहे हैं किसी के लिए, तो उसके लिए आपको एस्टिमेट लगाना है कि उसमें क्या है, उसके लिए कितना प्रोविजनिंग आपको हटा के रखना है. प्रोविजनिंग वही होता है ना कि व्हेन बैंक्स आर गिविंग लोन्स, तो दे पुट असाइड अ बिट सम अमाउंट ऑफ मनी टू कवर अप दैट रिस्क इफ दैट नो दैट लोन गेट डिफॉल्टेड और इट बिकम्स रिस्की, तो उसके लिए राइट. एंजल टैक्स, व्हाट दिस टर्म इज, टैक्स दैट मस्ट बी पेड ऑन द फंड्स रेज्ड बाय अनलिस्टेड कंपनीज थ्रू द इश्यूएंस ऑफ शेयर्स इन ऑफ मार्केट ट्रांजैक्शन इफ दे एक्सीड द फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ द company. You have to know this definition. वैसे इसे अभी scrap कर दिया गया है, but you should know, like it is in news, right? That's why it's covered because it has been scrapped. So वही है fair market, लेकिन इससे related news आपको पता होनी चाहिए. तो for that you just have to search what is the news, because ये scrap है तो chances बहुत कम है, इसलिए उसके लिए बहुत deep मैंने cover नहीं किया है, but आप उसको देख सकते हैं as it, if it will come in newspapers or in some other, if it will be coming in future magazines, in future current affair news, it will be covered here also. Fair market value, what it is the price of an asset when buyer and seller have reasonable knowledge of it and are willing to trade without pressure. तो एक मतलब एक rational way में जब कोई चीज trade होती है तो उसके बेस उसकी जो price है उसको fair market value. Minister of Finance has launched Vivad Se Vishwas for providing relief for micros like MSMEs. For जो COVID-19 period में जो लोग के साथ प्रॉब्लम हुई थी, जिन एमएसएमईज के साथ, उनके लिए विवाद से विश्वास आया है. कौन से बजट में? इस साल के बजट में हुआ है. असिस्टेंट फॉर मेडिकल डिवाइस क्लस्टर्स फॉर कॉमन फैसिलिटीज स्कीम, ये किस डिपार्टमेंट में है? डिपार्टमेंट्स में ज्यादा, ये मिनिस्ट्री बहुत जरूरी है. जैसे मेडिकल डिवाइस है ना, आप मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ भी मार सकते हैं, लेकिन इसमें मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स है. इसका टेन्योर 2023 से 2024 टू 2026-2027 इस पीरियड से. इस पीरियड याद रखना, मिनिस्ट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट. मेडिकल डिवाइस क्लस्टर्स, Ministry of Chemicals, ऐसे कीवर्ड से थ्रू आप याद कर सकते हैं. CBDT, Central Board of Direct Taxes, has notified e-appeals scheme. E-appeal scheme आप judiciary को भी confuse हो सकते हैं, Supreme Court के भी लेके कर सकते हैं, Ministry of Law को लेके आप क्या कर सकते हैं, but ये किससे related है? CBDT से related है, तो आपको ये याद रहना चाहिए. किस चीज के लिए? To reduce pendency of appeals at the level of income tax commissioners. मिनिस्ट्री ऑफ पावर वेव्स इंटर स्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम ISTS चार्जेस ऑन ऑफशोर विंड ग्रीन हाइड्रोजन अमोनिया प्रोजेक्ट्स फॉर 25 इयर्स. तो कौन कौन सा है आपको याद रखना है? विंड, ऑफशोर है, ऑनशोर नहीं है. पहली चीज विंड, ग्रीन हाइड्रोजन एंड अमोनिया, कितने सालों के लिए? 25 सालों के लिए. ऑफशोर विंड पावर प्रोजेक्ट क्या होता है, ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट क्या होता है एंड ग्रीन अमोनिया प्रोजेक्ट क्या होता है, ये तीनों के बारे में यहां पर दिया हुआ है. यू कैन रीड इट, आपको पूरी अच्छे से समझ में आ जाएगा. इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, ग्रीन हाइड्रोजन प्रोवाइडेड प्रोड्यूस फ्रॉम वाटर यूजिंग रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के थ्रू जो हाइड्रोजन प्रोड्यूस होता है, एंड ग्रीन अमोनिया इज डेरिवेटिव ऑफ ग्रीन हाइड्रोजन. ग्रीन हाइड्रोजन का ही डेरिवेटिव होता है एंड यूज एज एनर्जी इन ट्रांसपोर्ट एंड स्टोरेज वेक्टर्स, शिपिंग फ्यूल एंड एज फर्टिलाइजर्स. इंडिया इज वर्ल्ड्स लार्जेस्ट, सेकंड लार्जेस्ट टेलीकम्युनिकेशन मार्केट. वन स्टेशन वन प्रोडक्ट स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने इसे लॉन्च किया है. इसे आप कंफ्यूज ना हो किसी फूड प्रोसेसिंग से या कंज्यूमर से, इससे कंफ्यूज ना हो, ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने लॉन्च किया है. किसके लिए? वोकल फॉर लोकल. मैंने आप वोकल फॉर लोकल क्या होता है कि डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो हमारे गलियों के प्रोडक्ट होते हैं, जो हमारे लोकल प्रोडक्ट होते हैं, उनको भी एक इकोनॉमी में उनको एक जगह मिल सके, जिससे उनके हम उनकी हम उनकी चीजें जो बहुत ही क्वालिटी और एक एक लेवल पे होती है, बट उनको एक प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता. इनकी क्वालिटी और उनकी जो क्रिएटिविटी इतनी ज्यादा होती है, बस उनको एक प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता, तो हम उन्हें भी प्लेटफॉर्म देने के लिए ये स्टार्ट किया गया है. सेंटर फॉर सीपेस, सेंटर फॉर प्रोसेसिंग एक्सेलरेटेड कॉर्पोरेट एग्जिट बाय द मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, एस्टैब्लिश फॉर प्रोवाइडिंग हैसल फ्री फाइलिंग, टाइमलिंग एंड प्रोसेस बाउंड स्ट्राइकिंग ऑफ कंपनीज फ्रॉम एमसीए रजिस्टर. तो सीपीएस आपको मेनली से मिनिस्ट्री याद रखनी है, और आपको ऐसे फुल फॉर्म याद रहेगा तो आपको ये चीज आप ऑप्शन से भी गेस कर लोगे. ठीक है, तो आपको याद है फुल फॉर्म और आपको मिनिस्ट्री याद कर लीजिएगा. देन हरित सागर, हरित सागर ग्रीन शिपिंग से रिलेटेड इनिशिएटिव है. किस मिनिस्ट्री के द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स के द्वारा. अकॉर्डिंग टू द वर्ल्ड बैंक लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स, तो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स इसने किया है, वर्ल्ड बैंक ने किया है. जवाहरलाल नेहरू पोर्ट अथॉरिटी हैज टर्न अराउंड टाइम
ऑफ 22 आवर्स पुटिंग इंडिया अमंग द टॉप परफॉर्मर्स. तो इंडिया में सबसे ज्यादा टर्न अराउंड टाइम बेस्ट किसका है? जयवंत नेहरू पोर्ट का है. टैट क्या होता है? दैट इज टर्न अराउंड टाइम होता क्या है, ये आप पढ़ सकते हैं कि रेफर्स टू द टाइम वेसल रिपोर्ट्स एट द एंकरेज ऑफ पोर्ट टू द टाइम इट सेल्स आउट फ्रॉम बर्थ. GNP became the first major port of the country to become 100% landlocked port, having all berths being operated on PPP model. तो ये आपको बहुत ये बहुत important है और एक ये बहुत important है. टैट के बारे में आप नहीं भी जानेंगे तो इट्स नॉट दैट इंपॉर्टेंट. नेशनल स्टॉक एक्सचेंज लॉन्च्ड द रूपी डिनोमिनेटेड, ये आपको इसमें ये चीज आप देख सकते हैं. निमेक्स WTI क्रूड ऑयल किसने लॉन्च किया? NSE ने लॉन्च किया है. इसमें ज्यादा इंपॉर्टेंट मैं आपको बता रहा हूँ क्या है. फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट आपको पता होना चाहिए कि ये होता क्या है. इज अ लीगल एग्रीमेंट टू बाय और सेल पर्टिकुलर कमोडिटी एसेट सिक्योरिटी एट अ प्री डिटरमाइंड प्राइस एट अ स्पेसिफाइड टाइम. मैंने एक टाइम भी डिसाइड कर लिया गया और प्राइस भी डिसाइड कर लिया गया. ये फ्यूचर मैंने फ्यूचर का हर चीज डिसाइड कर लिया फ्यूचर का कमोडिटी डेरिवेटिव. एंड WTI किससे रिलेटेड है आपको ये पता होगा. बस ये जैसे WTI पूछ चुका है ना, वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट किससे रिलेटेड है, जैसे क्रूड ऑयल. ऐसा कीवर्ड्स आपको जहां भी मिले आपको उनके बारे में देखते ही चलना है. कहां पर है ये? USA में. वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो रिपोर्ट रिलीज हुई है वो कौन सी रिपोर्ट है? फ्यूचर ऑफ जॉब्स रिपोर्ट. राइट. देन सिक्योरिटी ग्लोबल काउंटर टेररिज्म फोरम. ग्लोबल इसमें इंडिया मेंबर है, बिल्कुल मेंबर है. और ये फॉर्मल है या इनफॉर्मल है? ये इनफॉर्मल है. राइट. नाउ डिफरेंट और फोरम्स दैट इज रिलेटेड टू डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन सबसे पहले. और ये सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है. जैसे SCO से रिलेटेड क्या है? रैट्स, रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर. ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स ये कौन निकालता है? इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक्स एंड पीस. देन कॉम्प्रिहेंसिव कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल टेररिज्म ये किसने प्रपोज किया है? इंडिया ने इन 1996 इन UNGA. देन ड्रग मिनेस इन इंडिया. यू हैव टू सब्जेक्ट की ऑपरेशन समुद्रगुप्त किससे रिलेटेड है? ड्रग से रिलेटेड है. किसने लॉन्च किया? NCB ने. किस मिनिस्ट्री के अंडर? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स. NCB है किसके मिनिस्ट्री के अंदर? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर. और स्टैट्यूटरी है. ये 2022 में लॉन्च किया गया था. ठीक है. और टू मेक इंडिया ड्रग फ्री टिल 2047 से इसको ड्रग फ्री इंडिया को बनाना है. देन हियर यू हैव टू टर्म्स, गोल्डन क्रिसेंट एंड गोल्डन ट्राइंगल. विच आर द कंट्री इन गोल्डन क्रिसेंट? ईरान, अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान. इन गोल्डन ट्राइंगल बर्मा, थाईलैंड, लाओस एंड वियतनाम. आप कंफ्यूज नहीं होना, ट्राइंगल में आपको तीन कंट्रीज नहीं मान के चलना है कि आप क्रिसेंट में चार कंट्रीज मान लें, ट्राइंगल में तो तीनों को नहीं. यहां पर उल्टा है, ट्राइंगल में चार है. ये ट्राइंगल जो बन रहा है इसके लिए ऐसे इसको ट्राइंगल कहा गया है. क्रेसेंट में तीन कंट्रीज हैं, ट्राइंगल में चार कंट्रीज हैं. आपको ये कंट्रीज का नाम याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट. इंडिया इज नॉट सिग्नेटरी ऑफ द फॉलोइंग UN ट्रीटीज एंड कन्वेंशन टू फाइट ड्रग मिनेस. इन तीनों का नाम आपको याद रखना है कि इंडिया इसमें नहीं है, इनका इंडिया इसका सिग्नेटरी नहीं है. लॉन्च ऑफ निदान किससे रिलेटेड है? नार्को. अगेन दिस इज रिलेटेड टू ड्रग मिनेस ओनली. तो ड्रग्स से ही रिलेटेड है ये निदान भी. सब्सटेंसेज साइकेडेलिक्स ये क्या है? नोन एज हेलुसिजनिस. हेलुसिजन्स, हेलुसिजन्स आपको हेलुसिनेट कोई चीज करती हो जो ना, ड्रग्स आपको हेलुसिनेट कर सकते हैं. दे ब्रिंग यू टू अनदर स्टेट ऑफ माइंड साइकोलॉजिकली आपको, और एक ना आपको हेलुसिनेट कर सकते हैं. यू मूव अवे, यू ड्राइव अवे फ्रॉम रियालिटी, यू नो, एंड बींग इन टू सम अदर वर्ल्ड, इन टू सम अदर इमेजिनेटरी वर्ल्ड. राइट. तो ये उसको ही कहा गया है. तो सब्सटेंस साइकेडेलिक्स किससे रिलेटेड है? ड्रग्स से ही रिलेटेड है. ये क्या है? दैट प्रोड्यूस चेंजेस इन परसेप्शन, जैसे आपको सोचने का, मूड का, आपका कॉग्निटिव प्रोसेस, सब चीज चेंज कर सकता है. ये नॉन एडिक्टिव है, नॉन टॉक्सिक है. ये आपको गलत कि लोग कि आप ड्रग से एडिक्टिव भी होगा, टॉक्सिक नहीं, ये नहीं है. सम अकर नेचुरली, जैसे अब उसके टाइप कुछ कुछ नेचुरल, तो क्या सारे आर्टिफिशियली होते हैं? नहीं, कुछ नेचुरली भी अकर होते हैं. उनके नाम से जैसे मैजिक मशरूम, मेस्कैलिन एंड डी मिथाइल ट्राइप्टेमाइन. तो ये आपको नाम है ना कि इसमें बोल देगा कि इसमें कौन सा नेचुरली है कौन सा नहीं. चांसेस कम है, बट सम आर देयर. नाम दिए थे मैंने यहाँ पर आपको डाल दिया. थर्मोबैरिक बॉम्ब, थर्मोबैरिक ह्यूमन राइट्स ग्रुप अक्यूज म्यांमार्स मिलिट्री. तो किससे रिलेटेड? म्यांमार से रिलेटेड. पहली चीज आपको ये पता होनी चाहिए. ये होता है, इसका एक और नाम क्या है? वैक्यूम ऑफ एयरसोल बॉम्ब. ठीक है. और ये क्या करता है? कंसिस्ट ऑफ फ्यूल कंटेनर विद टू सेपरेट एक्सप्लोसिव चार्जेस. नो इंटर, इसके लिए क्या कोई इंटरनेशनल लॉ नहीं है. तो आपको ये पता दो, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? म्यांमार में मिलिट्री ने यूज करने के ऊपर ब्लेम हुआ है एंड इसको कोई इंटरनेशनल लॉ नहीं है. ये दो नाम है वो भी आप याद कर सकते हैं. ईरान लॉन्च फोर्थ जनरेशन ऑफ लिक्विड फ्यूल्ड खरून सहर बैलिस्टिक मिसाइल नेम्ड खीवर. खीवर क्या है? एक बैलिस्टिक मिसाइल है. किसने लॉन्च किया है? ईरान ने लॉन्च किया है. दैट्स इट. INS तारिणी रिटर्न टू इंडिया आफ्टर कंप्लीटिंग ट्रांस ओशन इंटरकॉन्टिनेंटल वॉयज. गोयक, ये INS तारिणी इंडिया आ गई
तो पूछ लेगा कि मैं अब आईएएस तारीख नहीं दे देगा किसने किसने ट्रांस ओशन इंटरकॉन्टिनेंटल वॉयज किया है, तो उसमें आपको ये आईएनएस वी तारिणी का नाम देना है। उससे कहा गया गोवा टू रियो डे जनेरियो एंड वाया केप टाउन, राइट, ये आपको पता होना चाहिए। एक्सरसाइज इन न्यूज, कौन कौन से एक्सरसाइज न्यूज में है, समुद्र शक्ति या इंडिया इंडोनेशिया के बीच में है, जल राहत इट इज फ्लड रिलीफ, जल से आपको यह आइडिया लग जाएगा, सशस्त्र सीमा बल एनडीआरएफ डीडीएमए एंड पुलिस रिप्रेजेंटेटिव एट हगरामा ब्रिज इन मानस रिवर इन आसाम, सुदर्शन शक्ति सप्त शक्ति कमांड ऑफ इंडियन आर्मी वेस्टर्न बॉर्डर्स राजस्थान और पंजाब में, मैरिटाइम एक्साइज अल मोहेद अल हिंदी इट इज बिटवीन इंडियन नेवी एंड रॉयल सऊदी नेवल फोर्स, एशियन आशियान इंडिया मैरिटाइम एक्सरसाइज एमए 2023 हार्बर फेज ऑफ एक्सरसाइज वाज हेल्ड एट चंगी नेवल बेस ऑफ सिंगापुर एंड सी फेज वाज कंडक्टेड इन साउथ चाइना सी, पार्टिसिपेंट कौन कौन इंडिया से था, आईएनएस दिल्ली, फर्स्ट इंडियाज इंडिजिनियसली बिल्ड गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर आईएनएस सतपुरा एंड P-8I मैरिटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट। यहां तक आपका सिक्योरिटी ये खत्म हो गया, राइट। नाउ वी विल स्टार्ट विथ एनवायरमेंट, फर्स्ट टॉपिक इज डीकार्बोनाइजेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी, लाइक एनर्जी ट्रांजिशन एडवाइजरी कमिटी अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम वॉज एंड नेचुरल गैस वॉज सेटअप, लाइक हैज कंपाइल्ड द रिपोर्ट दैट ग्रीन शिफ्ट द लो कार्बन ट्रांजिशन ऑफ इंडियाज ऑयल एंड गैस सेक्टर, तो दिस रिपोर्ट हैज बीन फ्रॉम विच मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम, राइट। What is decarbonization? Decarbonization is the term that is used for removal of and reduction of carbon dioxide outside into the atmosphere. It involves two aspects, that reducing of the GHG, that greenhouse gases emissions, and absorbing. Unko reduce bhi karna hai, emission bhi reduce karna hai, aur carbon ko absorb bhi karna hai. So the both aspects together contribute to decarbonization. India is the third largest aggregate emitter in the world. इंडस्ट्रियल एंड पावर सेक्टर्स द मोस्ट ऑफ इंडियाज एमिशंस ऑफ द मैक्सिमम कहां से आता है, इंडस्ट्रीज से आता है। इंडिया हैज सेट द टारगेट ऑफ 500 गीगावाट ऑफ नॉन फॉसिल फ्यूल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी बाय 2030 इन दिस इकोनॉमिक सर्वे ऑफ दिस ईयर, यू कैन रीड दैट इन दीस, दीस आर देयर आर वेरी, यू माइट बी सीइंग दैट वेरी लॉट ऑफ डेटा हियर, यू डोंट हैव टू रीड ऑल द डेटास, यू हैव टू रीड INDC, इंडियाज कमिटमेंट टू पेरिस एग्रीमेंट, विच इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट, बट लाइक बट यू कैन डू इट, 40% of renewable energy in power generation capacity mix by 33 to 35% of lower emission intensity by of GDP in 2030 from 2005 levels and 2.5 to 3% look like new GDP of this one CO2 emissions additional carbon sink by 2030. So these three data you have to remember. Now this data you have to remember. 450 gigawatt of renewable energy, 60% of the capacity by 2030, solar or wind ke through, dono ke through karna hai, right? Again, these four datas are most important, else you can see if you want to, no need to learn every data here. Carbon trading, it is a process of buying and selling permits and credits that allow the permit holder to emit carbon dioxide. Panchamrit strategy, that is committed by India at COP26, that was given by our respected Prime Minister Narendra Modi, these are the five fold strategies that you have to remember everything that is important. The most important I will be discussing here, I will tell you, non-fossil fuel, obviously, this was most important, 45%, and these three are most important. These two are like, you can do it secondary, but you have to remember this one, right? Having achieved the target of 10% ethanol blending program by 2022, India has preponed the target of achieving 20% ethanol and blending and 5% of biodiesel blending by the year 2025 and 2030 respectively. 20% kab tak karna hai, 25 tak karna hai, aur 5% kab tak karna hai, biodiesel blending ka 2030 tak karna hai. These are types of biofuels. First, there are four types, first generation, second generation, third generation and fourth generation. You can look here and what are the examples? Examples can direct come, so you have to remember all the examples from it, right? You have to remember. Here are descriptions like 1G biofuels made from edible feedstock, 2G biofuels are produced from like lignocellulosic biomass obtained from energy crops or waste biomass, 3G from high yield, approximately
10 जी हायर देन, तो आपको ये ध्यान रखना है कि 1G से ज्यादा, 2G से ज्यादा, 3G बहुत ज्यादा एक वो हो रहा है, यील्ड उसकी बहुत ज्यादा होती है 4G. सो आपको इसके बारे में पढ़ लेना है, एक बेसिक फैक्ट्स ऐसे पता करना है, लेकिन सबसे ज्यादा जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो ये वाला पार्ट है, ये आपको जरूर याद रखना है. राइट नाउ बायोइथेनॉल, बायोडीजल एंड बायोगैस, दिस इज अ डिफरेंस बिटवीन ऑल थ्री. तो बायोइथेनॉल क्या है कि प्रोड्यूस फ्रॉम डिस्टिलिंग कार्बोहाइड्रेट्स फ्रॉम शुगर केन एंड बीट एंड डिस्टिलिंग स्टार्च फ्रॉम फूड ग्रेन्स. बायोडीजल प्रोड्यूस बाय कन्वर्टिंग वेजिटेबल ऑयल्स इनटू कंपाउंड्स कॉल्ड फैटी एसिड्स, दैट इज मिथाइल ईस्टर्स. एंड सीबीजी क्या है, बायोगैस थ्रू द प्रोसेस ऑफ एनएरोबिक डिकम्पोजिशन. अब एनएरोबिक की जगह एरोबिक भी दे दे, तो इस टाइप के जो कीवर्ड्स बीच में आ जाए जहां पर आपको कंफ्यूज किया जा सकता है, उन चीजों को बहुत ज्यादा ध्यान देना है. कब आई थी नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी, 2018 में इंडिया ने क्या टारगेट किया था, कि टारगेट इंडिया ने टारगेट 5% बायोडीजल ब्लेंडिंग, यहां पर भी लिखी हुई है ऊपर, बाय 2030. राइट, तो आपको सतत, सतत का फुल फॉर्म क्या है, सस्टेनेबल अल्टरनेटिव टुवर्ड्स अफोर्डेबल ट्रांसपोर्टेशन इनिशिएटिव ऑन सीबीजी एनविसेजेस प्रोडक्शन ऑफ 15 MMT सीबीजी एंड 50 MMT ऑफ. तो दिस इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, आपको बस ये याद रखना है कि सतत एक फुल फॉर्म याद रखना, और किससे रिलेटेड है, सीबीजी से इंपॉर्टेंट है, दैट इज ऑल, नॉट मोर देन दैट. हाइड्रोजन कलर सिस्टम, आपको ये याद रखना है कि ग्रीन, ब्लू, ग्रे, टर्कोइज, ये जितने हैं इनसे रिलेटेड, इलेक्ट्रोलिसिस से जैसे है, स्टीम रिफॉर्मेशन से है, ये भी, ये पायरोलिसिस से है, ब्राउन कोल, ब्लैक कोल, न्यूक्लियर, फिर ये चीज आपको याद रखना है कि गैसिफिकेशन से है, ये भी ये न्यूक्लियर वाला इलेक्ट्रोलिसिस से है. नेचुरली अक्रिंग अंडरग्राउंड जो होता है वो व्हाइट होता है. तो इस टाइप का जो क्लासिफिकेशन है, डिस्टिंक्शन है, वो आपको पता होना चाहिए. अबाउट नेचुरल गैस, नेचुरल गैस क्या होता है, ओडरलेस होता है एंड गैसेस मिक्सचर ऑफ लाइट हाइड्रोकार्बन्स इंक्लूडिंग मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन एंड पेंटेन्स. अदर कंपाउंड्स फाउंड इन नेचुरल गैस कौन कौन से, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है, हीलियम मिलता है, सल्फर डाइऑक्साइड मिलता है, सल्फर हाइड्रोजन सल्फाइड मिलता है एंड नाइट्रोजन मिलता है. ठीक है, कौन कौन है, CO2, हीलियम, H2S एंड नाइट्रोजन. कोरोसिव भी नहीं होता है और टॉक्सिक भी नहीं होता है, नहीं हो रहा, ठीक है. इट्स इमिशन टेम्परेचर इज वेरी हाई एंड इट हैज नैरो फ्लेमेटरी रेंज. नाउ एलएनजी टर्मिनल्स कहां कहां और कौन सी कंपनी का है, ये टर्मिनल्स का प्लेस दिया है, दहेज, हजीरा, दबोल. आप कहेंगे क्या होगा कि आपको ये तीनों सिर्फ नाम दे देगा, दहेज, हजीरा, दबोल, बोल देगा ये है क्या, तो एलएनजी टर्मिनल है. फिर आपको लोकेशन से भी पूछ सकता है, वो भी पूछ सकता है. फिर आपको कंपनी भी दे सकता है, वो भी दे सकता है, तीन यहीं से हो जाएंगे. सिमिलरली ये पाइपलाइन में, एलएनजी टर्मिनल्स इन पाइपलाइन, धामराज, जयगढ़, जाफराबाद. तो अब ये फिर इसमें ये चीज आपको ये तीनों याद रखने की, ये है क्या, इनका लोकेशन याद रखना है और ये कंपनी याद रखना है. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि ये क्या है और इनका लोकेशन क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है. इंडियाज एलएनजी इंपोर्ट बाय सोर्स सबसे ज्यादा कहां से है, इंडिया का, कतर से है. तो सबसे ज्यादा आपको याद रखना, मैक्सिमम ही याद रखना है कतर, रेस्ट आपको बस ये ग्राफिकल दिया हुआ है तो आप देख सकते हैं. इंडियाज गोल टू इंक्रीज शेयर ऑफ गैस इन एनर्जी मिक्स फ्रॉम करेंट 6-15%. तो 6-15% कब तक करना है, 2030 तक. रिवाइज डोमेस्टिक नेचुरल गैस लाइक प्राइसिंग गाइडलाइंस किस कमेटी के अंदर, किस पैनल के अंदर हुआ है, किरित पारिक पैनल के अंदर हुआ है. और ये अब एडमिनिस्ट्रेट प्राइस मैकेनिज्म के थ्रू इसको किया जाएगा, इन विच जो द प्राइस ऑफ इंपोर्टेड मंथली इनका अब होगा रिविजन ऑफ प्राइसेज रादर देन बाय एनुअल रिविजन ऑफ प्राइसेज. राइट, हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन एंड लाइसेंसिंग पॉलिसी हेल्प, ये किसी चीज के लिए है, बूस्ट डोमेस्टिक गैस प्रोडक्शन. ये मीन्स के लिए ज्यादा जरूरी है हेल्प, बट हेल्प और मेल्प पहले था कि हेल्प और मेल्प, ये मैं आपको इसमें आपको अगर इसको रिप्लेस करके आया था तो आपको ये डिस्टिंक्शन पता होना चाहिए कि क्या उनमें है. तो वो एक मेन्स टाइप का टॉपिक है, तो उसको भी हम एक वीडियो में कवर कर देंगे, बट ये बेसिकली गैस प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए है. सेंट्रल एशियन फ्लाईवे जो कैफ है, इज वन ऑफ द 9 फ्लाईवेज अंडर द CMS, दैट कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज. ये कौन सा कन्वेंशन है, बॉन कन्वेंशन, वेरी इंपॉर्टेंट. राइट, ये फ्लाईवेज होते क्या है, तो इट यूज बाय द ग्रुप्स ऑफ बर्ड्स ड्यूरिंग देयर एनुअल साइकिल, व्हिच इंक्लूड्स ब्रीडिंग के लिए यूज करते हैं, विंटरिंग एरियाज के लिए यूज कर सकते हैं, स्टॉप ओवर कहीं रुकने के लिए यूज कर सकते हैं. इंडिया कितना स्टॉप है, 90% ऑफ बर्ड स्पीसीज के लिए ये क्रिटिकल स्टॉप ओवर साइट्स है इंडिया. ठीक है, इंडिया डेवलप्ड नेशनल एक्शन प्लान फॉर कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स एंड देयर हैबिटेट, ये कब से, 2018 से 23 तक का. तो ये 23 तक के लिए है, तो अगले साल ये इंपॉर्टेंट है, आप समझ सकते हैं. दीज आर ऑल द 9 you can see from here and you can read from here, right, ki which are all the 9. sometimes it can ask that ki kaun sa isme nahi hai, kaun sa isme hai, to usme aapko yaad rehna chahiye. cheetah project, ye kya hai ki its world, india has like done world's first intercontinental large wild carnivore translation location project. cheetah is a keystone species. do type ke species hote hain, flagship species and keystone species.
इन दोनों के बारे में आपको पढ़ लेना है, तो यू जस्ट रीड अबाउट देम राइट नाउ. 8 कहां से आए हैं? नामीबिया से. 12 कहां से आए हैं? साउथ अफ्रीका से. दोनों कहां से हैं? अफ्रीका. कॉन्टिनेंट क्या है? अफ्रीका राइट. टाइगर ट्रांसलोकेशन, टाइगर का मेल महावीर नाम है और फीमेल फ्रॉम कान्हा टाइगर रिजर्व एंड अ फीमेल सुंदरी फ्रॉम भांडवगढ़ फ्रॉम एमपी. तो आपको इसमें फैक्ट देख, चलिए जो महावीर क्या है ये भी मेल टाइगर का नाम है और सुंदरी क्या है फीमेल टाइगर का नाम है. मेल कहां से आया? कान्हा टाइगर रिजर्व से. और एंड भांडवगढ़ फ्रॉम कहां से आया? एमपी. ठीक है, अब ये देखिए कि जो कान्हा है और भांडवगढ़ है ये दोनों कहां पर है? दोनों एमपी में है राइट. और ये कहां पर रिलोकेट किए गए? सतकोसिया. सतकोसिया टाइगर रिजर्व कहां है? उड़ीसा में. तो ऐसे आपको एक लिस्ट बना लेनी चाहिए कि जो जो टाइगर रिजर्व या कोई भी प्रोटेक्टेड एरिया जो न्यूज में है वो एक जगह लिस्ट विद वाई दे आर इन न्यूज एंड उनका लोकेशन के थ्रू आपको पता होना चाहिए. कौन सी रिवर पास करती है, कौन सा वहां पर स्पीशीज कैसे है, वेजिटेशन कैसा, एक ये लिस्ट होनी चाहिए आपके पास राइट. लाइक आफ्टर सिमलीपाल कहां है? उड़ीसा अगेन. करेंटली सतकोसिया है नो बिग कैट्स, तो ये पूछे करेंटली तो उनके पास अभी कोई भी बिग कैट नहीं है. कान्हा नेशनल पार्क इज नेस्टल्ड इन द माइकाल रेंज. कौन से रेंज है? माइकाल रेंज ऑफ सतपुराज. भांडवगढ़ नेशनल पार्क इज स्प्रेड ओवर विंध्या हिल्स, तो ये रेंज आपको पता होना चाहिए, जैसे मैंने आपको बताया बेसिक चीजें. तो डेंसिटी ऑफ द टाइगर पॉपुलेशन इन भांडवगढ़ इज हाइएस्ट नोन इन इंडिया एज वेल एज इन द वर्ल्ड. तो नोन में तो हाइएस्ट है भांडवगढ़ ठीक है. एनडीसी स्टैट्यूटरी किस एक्ट के अंदर? डब्ल्यूपीए 1972 2005 में ये बना था. वाइल्ड लाइफ प्रोडक्शन एक्ट 1972. नाउ ऑल द पर्सन एंगेज इन ब्रीडिंग इन कैप्टिविटी ऑफ आर्टिफिशियल प्रोपेगेटिंग एनी शेड्यूल्ड स्पेसिमेन लिस्टेड इन अपेंडिक्स 1 ऑफ शेड्यूल 4 ऑफ द एक्ट आर रिक्वेस्टेड टू मेक एप्लीकेशन फॉर लाइसेंस. तो अपेंडिक्स 1 शेड्यूल 4 में कुछ भी होगा तो उसके लिए लाइसेंस के लिए ये क्वेश्चन आ भी चुका है. अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखा होगा तो ये आ चुका है. ये जैसे ये दिया हुआ endangered exotic animals and plants and imports will be stricter for them. तो import rule उनके लिए strict है. तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए. Even आपको मतलब और भी appendix के बारे में जैसे 1 है 2 है तो थोड़ा सा idea होना चाहिए, क्योंकि आपको उनके लिए पूछ देता है कि हाँ ठीक है मतलब क्या क्या है, उनके distinctions पूछ सकता है, किसी में दूसरा confuse करके आपको दूसरा कुछ दे सकता है right. This is about sea butterfly, suborder of free swimming sea snails, and gastropod mollusk of the क्लास गैस्ट्रोपोडा राइट. इसमें इंपॉर्टेंट सबसे ज्यादा चीज क्या है? ये है इंपॉर्टेंट कि दे हैव पोजेस बोथ मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सबसे ज्यादा. तो सी बटरफ्लाई के लिए अगर डिस्टिंक्शन किए है आपको याद रखना चाहिए. गीको मिजोरमेंसिस कहां पर है? ये मिजोरम में. ये क्या होता है? कार्निवोरस लिजर्ड्स होते हैं. ये लिजर्ड्स का टाइप होते हैं ठीक है. ये वार्म क्लाइमेट में मिलते हैं. इसमें 13 इसके स्पीशीज है फ्लाइंग गीको के, लेकिन सिर्फ एक इंडिया में मिलता है ठीक है. दैट इज फाउंड इन मिजोरम. And only one species living was जो मिजोरम में सिर्फ एक species मिलता है इसका. Arboreal that lives in on trees. ये arboreal होता है जो trees पर रहता है and it can glide one tree to another and is nocturnal. मतलब रात को जगने वाले होते हैं आप ये समझ सकते हैं. Baobab is Bhil tribe of central India is opposing the forest department decision to give permission for uprooting baobab tree. तो baobab है क्या? ये tree है, type of tree है. बस ये सबसे ज्यादा important चीज है ठीक है. ये native कहाँ का? अफ्रीका का, मेडागास्कर का, ऑस्ट्रेलिया का ठीक है. और इसका IUCN स्टेटस क्या है? एंडेंजर्ड. मध्य प्रदेश ने इसको GI टैग दे दिया है. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. आरबीआई टू जॉइन ग्लोबल फाइनेंशियल इनोवेशन नेटवर्क ग्रीन वॉशिंग टेक्स प्रिंट. तो ग्रीन वॉशिंग ये बार आ चुका है टर्म, वेरी लेस चांस दैट इट विल आस्क अगेन. तो आप इस टर्म के बारे में पढ़ लीजिए कि मतलब वही चीज होता है कि मार्केटिंग दैट पोर्ट्रेज एन ऑर्गेनाइजेशन प्रोडक्ट एक्टिविटीज और पॉलिसीज एज प्रोडक्ट प्रोड्यूसिंग पॉजिटिव एनवायरमेंटल और सोशल आउटकम्स एंड अवॉइडिंग इंटरनेशनल एनवायरमेंटल एंड सोशल हार्म when this is not the case. तो वो ना वो जो misinformation देते हैं कि हम environment के लिए काम कर रहे हैं but वो करते नहीं हैं. तो एक ये चीज़ होता है ना ग्रीन वॉशिंग वाली चीज़ कि आप जैसे करते हैं कि आप सब पीछे कुछ भी गंदगी हो सामने आप सफाई वाइट वॉशिंग कर दीजिए तो साफ लगने लगेगा, वही वाली चीज़ है. ESG framework that helps stakeholders understand how organization is managing risk and opportunities related to ESG criteria. इतना important है नहीं but जैसे ESG related किससे related environment से ही related है. तो ये आपको जैसे आपको ये अब चलिए एक और चीज आपको बताइए. ESG है, इसका तीन फैक्टर है. ESG ये तीनों का फुल फॉर्म बताइए क्या क्या है इन द कमेंट सेक्शन. बिजनेस रिस्पांसिबिलिटी एंड सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क कौन किया है? सेबी किया है. गो सर्कुलर टू एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन स्टेटेड अ यूनिप प्रोजेक्ट टाइटल्ड टर्निंग ऑफ द टैप हाउ द वर्ल्ड कैन एंड प्लास्टिक पॉल्यूशन एंड क्रिएट सर्कुलर इकोनॉमी. तो किसने किया है? यूनिप ने किया है. सर्कुलर इकोनॉमी फिर क्या होती है? आपको ये पता होना चाहिए इकोनॉमिक सिस्टम वेयर मीन्स ऑफ प्रोडक्शन में सस्टेनेबल इकोनॉमी का एक टाइप है इकोनॉमी सर्कुलर इकोनॉमी की हर चीज फिर से यूज किया जा सके, कोई चीज वेस्ट ना जाए. ग्रीन पीस ये क्या है? ग्रीन पीस ने क्या निकाला है? कौन सी रिपोर्ट? फॉरएवर टॉक्सिक
साइंस ऑन हेल्थ थ्रेड्स फ्रॉम प्लास्टिक रिसाइकलिंग, ये ग्रीन पीस ने निकाला है। डेप्थ फॉर क्लाइमेट स्वैप्स, डीएफसी स्वैप्स आर टाइप ऑफ डेप्ट स्वैप इन विच डेप्टर नेशन इंस्टेड ऑफ कंटिन्यूइंग टू मेक एक्सटर्नल डेप्ट पेमेंट्स इन फॉरेन करेंसी मेक्स पेमेंट इन लोकल करेंसी टू फाइनेंस क्लाइमेट प्रोजेक्ट्स डोमेस्टिकली ऑन अग्रीड अपॉन टर्म्स। तो दिस इज लाइक ये बोलते किस फॉरेन करेंसी में करते हैं, नहीं लोकल करेंसी में ही करते हैं। चाइनीज ये क्लाइमेट चेंज एंड इन्फ्लेशन रिपोर्ट कौन, यूरोपियन सेंट्रल बैंक। ग्लोबल एनुअल टू डिकेडल क्लाइमेट अपडेट 2023 से 2027 तक, स्टेट ऑफ क्लाइमेट 2022 बाई कौन, दोनों रिपोर्ट किसने निकाला है, ग्लोबल एनुअल टू डिकेडल क्लाइमेट अपडेट एंड स्टेट ऑफ क्लाइमेट ग्लोबल क्लाइमेट WMO ने, ठीक है 2022। बाकी चीज की द एवरेज ग्लोबल टेम्परेचर में राइज टू 1.5 डिग्री सेल्सियस बाय 2027। आर्कटिक एम्प्लीफिकेशन ये क्या होता है, आर्कटिक एम्प्लीफिकेशन होता क्या है, द वार्मिंग डिफरेंशियल बिटवीन द पोल्स एंड द ट्रॉपिक्स इज नोन एज आर्कटिक एम्प्लीफिकेशन। पोल्स और ट्रॉपिक्स के बीच जो वार्मिंग डिफरेंस है ना, जो डिफरेंस वो डिफरेंशियल, पोलर एम्प्लीफिकेशन इज मच स्ट्रॉन्गर देन आर्कटिक, देन इन आर्कटिक में ज्यादा है अंटार्कटिक से, क्यों, द डिफरेंस दिस डिफरेंस इज बिकॉज आर्कटिक इज एन ओशन कवर्ड बाय सी आइस व्हाइल अंटार्कटिक इज एन एलिवेटेड कॉन्टिनेंट कवर्ड विद मोर परमानेंट आइस एंड स्नो। तो आपको ये चीज, ये एक ओशन है जो सी आई से कवर्ड है और ये एक कॉन्टिनेंट है एलिवेटेड जो सी आई से कवर्ड है, तो आपको ये दोनों डिफरेंस पता होना चाहिए कि किसमें एम्प्लीफिकेशन ज्यादा है और रीजन क्या है। रिवर सिटीज अलायंस RCA, नेशनल मिशन फॉर क्लीन गंगा ऑर्गेनाइज्ड, अलायंस इज ओपन टू ऑल रिवर सिटीज इन ऑफ इंडिया, सारे रिवर सिटीज के लिए है, जॉइंट मिलिट्री ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति एंड मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेयर्स। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन हैज अनाउंस दैट इंडिया विल स्टार्ट पार्टिसिपेटिंग इन ICAO कार्बन ऑफसेटिंग एंड रिडक्शन स्कीम फॉर इंटरनेशनल एविएशन कॉर्सिया एंड लॉन्ग टर्म एस्पिरेशनल गोल्स LTAG फ्रॉम 2027। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन से कॉर्सिया जो है ये उसी की कार्बन ऑफसेटिंग एंड रिडक्शन स्कीम फॉर इंटरनेशनल एविएशन, एविएशन से रिलेटेड है उसमें जो आपको कार्बन ऑफसेटिंग करनी है। कॉर्सिया इज एप्लीकेबल ओनली टू इंटरनेशनल फ्लाइट्स, तो ये क्या सारे फ्लाइट्स के लिए, नहीं इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए है। ICAO इज नॉट एन इंटरनेशनल एविएशन रेगुलेटर, इट इज अ स्पेशलाइज्ड एजेंसी ऑफ यूनाइटेड नेशंस। IAO इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी इन लद्दाख में हुआ है, अकरेंस ऑफ रेयर ऑरोरा एंड डॉक्यूमेंटेड, क्या डॉक्यूमेंट किया इसने, ऑरोरा फेनोमेना फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम, ठीक है ये कहां पर, माउंट सरस्वती में है, हानले विलेज ऑफ लद्दाख, ठीक है। ऑरोरास क्या होते हैं, आप यहां से इजबेटिक स्टॉर्म होते हैं इसके बारे में आप ये पढ़ सकते हैं कि व्हाट आर ऑरोरास, इट इज कॉल्ड ऑरोरा बोरियालिस और नदर्न लाइट नियर द नदर्न पोल एंड ऑरोरा ऑस्ट्रेलियस ऑस्ट्रेलिस और द सदर्न लाइट्स इन द सदर्न पोल। दे आर मोर, कहां पर ज्यादा फ्रीक्वेंट होते हैं, हायर लैटिट्यूड्स में ज्यादा फ्रीक्वेंट होते हैं, दे अकर एट एनी टाइम ऑफ द डे बट इट कैंट बी सीन विथ नेकेड आई अनलेस इट्स डार्क। तो एल्टीट्यूड अफेक्ट्स द कलर्स, ठीक है, और ये आप कह सकते हैं कैसे एल्टीट्यूड अफेक्ट करता है, ठीक है। कंडीशंस फॉर ऑरोरा लाइट, ये तीनों की क्लियर स्काई नो क्लाउड एंड टोटल डार्कनेस, ये तीनों कंडीशंस है, सबसे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। सन हेलो नॉट दैट इंपॉर्टेंट, 22 डिग्री हेलो ये आपको पता होना चाहिए, बस आप ये देख सकते हैं कि इसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि लूनर हेलो मोस्टली कलरलेस होता है, ये आप देख सकते हैं। वर्ल्ड सेकंड डीपेस्ट ब्लू होल कहां पर है, मेक्सिको में, नाम क्या है, तामजा, और ये आप जिस युकातान पेनिनसुला पे है ये आप देख सकते हैं ये डायग्राम, इट्स इंपॉर्टेंट। सबसे बड़ा कहां पर है, साउथ चाइना सी में, ड्रैगन होल और लॉन्गडोंग, ठीक है, पालघाट गैप। Often called a significant discontinuity in Western Ghats, it is a geological shear zone, weak regions in Earth's crust that runs from east to west. ठीक है, तो कहाँ पर है, Western Ghats में है, it is a corridor that connects Coimbatore with Palakkad. फिर then which river flows through it. तो आपको इसमें बहुत सारी कौन से type का vegetation होता है, driver green forest, species कौन सी है, diversity, ये चीज़ आपको इसमें पता होनी चाहिए। ONGC has discovered crude oil and natural gas in two blocks, namely Amrit and Munga. तो Amrit और Munga क्या है, ये कौन किस टाइप का ब्लॉक्स है, तो ये ऑयल एंड नेचुरल गैस इन टू ब्लॉक्स, क्रूड ऑयल एंड नेचुरल गैस ब्लॉक्स है, ठीक है। कहाँ पर है, ये मुंबई में है, किसमें, अरेबियन सी के किनारे पे है, ठीक है। अब इसके बाद आपको ये चीज़ उसके बारे में, OLP जो होता है कि ओपन एक्रेज लाइसेंसिंग पॉलिसी, या बिडर कैसे कैसे उसको बिड करते हैं, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। ये एक फैक्ट का बॉक्स है, ये आपको देख लेना है कि इंडिया जो है थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर ऑफ एनर्जी है, थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर ऑफ क्रूड ऑयल है, फोर्थ लार्जेस्ट रिफाइनर है, सिक्स्थ लार्जेस्ट इंपोर्टर ऑफ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है, सेवन्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है, दैट्स इट। तो ये आपका इन्वायरमेंट यहाँ पर खत्म होता है। नाउ वी विल मूव टू सोशल इशूज। राधाकृष्णन कमेटी रिपोर्ट ऑन रिफॉर्मेशन ऑफ एक्रीडिएशन सिस्टम ऑफ इंडियाज हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, क्वेश्चन किया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने।
सेक्सुअल हरासमेंट एट वर्क प्लेस, इसमें क्या आपको देखिए कुछ कुछ चीज़ें आते हैं विशाखा गाइडलाइंस, ये आपको पता होंगे किससे रिलेटेड है वो, उस विशाखा गाइडलाइंस ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टाइप्स ऑफ वर्क, इसमें आपको ये क्विड प्रो क्यो क्या होता है ये आप पढ़ लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको ये जानना जरूरी है। देन ICC इंटरनल कंप्लेंट कमेटी, इसके रिलेटेड कुछ फैक्ट है कि दोनों पब्लिक और प्राइवेट दोनों में हो, जहां पर 10 या उससे ऊपर इंप्लॉई है, 10 या मोर इंप्लॉइज, ICC नीड्स टू हैव मिनिमम 4 एंड एटलीस्ट हाफ ऑफ देम वुमेन होना चाहिए, राइट, एंड वन शैल बी द एक्सटर्नल मेंबर, एंड ICC हैज पावर सिमिलर टू दोज ऑफ सिविल कोर्ट के बराबर इसकी पावर होती है, ठीक है। और कंप्लेंट कितने दिनों में होंगी, विदिन 3 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ इंसिडेंट। पोर्शन भी, पढ़ाई भी, ये क्या है कि मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट का है, एंड पोर्शन की पढ़ाई भी, इट विल फोकस ऑन अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन फ्रॉम 6 ईयर्स ऑफ चिल्ड्रन, फर्स्ट सिक्स ईयर्स ऑफ चिल्ड्रन, पहले 6 साल बच्चों के, एट आंगनवाड़ीज अक्रॉस द कंट्री, राइट। ये कंपोनेंट ऑफ मिशन सक्षम आंगनवाड़ी एंड पोषण 2.0 का ये कंपोनेंट है, राइट। लेवल एंड ट्रेंड्स इन चाइल्ड मेल न्यूट्रिशन, ये जॉइंट चाइल्ड मेल न्यूट्रिशन एस्टिमेट जो है ये किसने बनाया है, यूनिसेफ, WHO एंड वर्ल्ड बैंक ग्रुप। ग्लोबल पॉली क्राइसिस क्या होता है कि साइमल्टेनियसली, जो टर्म है कई बार टर्म पूछ लेता है तो उससे कि साइमल्टेनियस अकरेंस ऑफ सेवरल कैटेस्ट्रॉफिक इंसिडेंट्स, जब एक ही बार बहुत सारे कैटेस्ट्रॉफिक इंसिडेंट्स हो जाए तो उसको ग्लोबल पॉली क्राइसिस। पेरिस प्रिंसिपल्स अडॉप्टेड 1993 हेल्प्स इन डेवलपमेंट ऑफ स्टैंडर्ड्स फॉर NHRI ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूशन अक्रॉस द वर्ल्ड, तो ये अगर आपको दे दे तो आप देख सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर हैज लॉन्च सक्षम स्टिमुलेटिंग एडवांस्ड एंड नॉलेज फॉर सस्टेनेबल हेल्थ मैनेजमेंट LMIS डेडिकेटेड एंड यूनिफाइंग प्लेटफॉर्म फॉर प्रोवाइडिंग ऑनलाइन ट्रेनिंग एंड मेडिकल एजुकेशन टू ऑल हेल्थ प्रोफेशनल्स के लिए बनाया गया है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के द्वारा। नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट साइंस एंड टेक्नोलॉजी, दैट इज थ्री पेरेंट बेबी। अ बेबी हैज बीन बोर्न यूजिंग 3 पीपल्स DNA इन द UK विद द हेल्प ऑफ माइटोकॉन्ड्रियल डोनेशन ट्रीटमेंट MDT प्रोसीजर। MDT प्रोसीजर इज रिलेटेड टू, तो आप इससे पूछ लेगा MDT प्रोसीजर किससे रिलेटेड है, इट इज रिलेटेड टू 3 पेरेंट बेबी। इट इज अ टेक्निक इन विच अ चाइल्ड इज कंसीव्ड फ्रॉम IVF इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यूजिंग जेनेटिक मटीरियल ऑफ द पेरेंट्स एंड अ माइटोकॉन्ड्रियल मटीरियल ऑफ अ डोनर। तो माइटोकॉन्ड्रियल मटीरियल किसका होता है, डोनर का होता है, और जेनेटिक मटीरियल किसका होता है, पेरेंट्स का होता है। तो ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं ना, किससे क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए, और इसके बाद ये कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है ये इसलिए है कि ताकि आपको एक्सप्लेन थोड़ा आप समझ पाएंगे प्रोसेस क्या है, ठीक है। मेनली आपको फैक्ट यही याद रखना है, लेकिन ये आपको ये प्रोसेस समझने के लिए आइडिया होना चाहिए कि क्या है, तो ये आप खुद से पढ़ सकते हैं। मोस्ट कॉमन डिफरेंट टेक्निक्स MST एंड PNT। MST क्या है, मैटरनल स्पिंडल ट्रांसफर टेक्निक एंड प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर टेक्निक। इसमें क्या है कि MST में होता है कि न्यूक्लियर जेनेटिक मटीरियल इज मूव्ड फ्रॉम एक्स एंड ट्रांसफर इनटू डोनेटेड एक्स व्हिच हैव हैड देयर न्यूक्लियर जेनेटिक मटीरियल रिमूव्ड, द एक्स आर देन फर्टिलाइज्ड विद स्पर्म टू क्रिएट एम्ब्रियोज, ठीक है। एंड PNT में क्या होता है कि सब्स्टिट्यूट टू MST है ये कि एक्स आर फर्टिलाइज्ड विद स्पर्म इन लैब टू क्रिएट एम्ब्रियोज, तो ये लैब में हो जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन है कि पावर हाउस ऑफ सेल्स होता है, एनर्जी जनरेट करता है, रिस्पॉन्सिबल फॉर सेल फंक्शन। डिजाइनर बेबीज, उससे रिलेटेड डिजाइनर बेबीज से रिलेटेड एक टर्म था यूजेनिक्स, रेफर्स टू द सेलेक्शन ऑफ डिजायर्ड हेरिटेज कैरेक्टरिस्टिक्स इन ऑर्डर टू इम्प्रूव फ्यूचर जनरेशन, टिपिकली इन रेफरेंस टू द फ्यूचर जनरेशन की कैरेक्टरिस्टिक्स को इम्प्रूव करने के लिए आप एक डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक चूज करते हैं, मुझे ये कैरेक्टरिस्टिक्स चाहिए, ये चाहिए, तो उस टर्म को यूजेनिक्स कहते हैं। तो उसी के लिए डिजाइनर बेबीज के अपने हिसाब से आप उसको डिजाइन कर सकते हैं बच्चों को, आने वाली जनरेशन को। AMR एंटी माइक्रोबल रेजिस्टेंस, इंसेंटिवाइजिंग डेवलपमेंट ऑफ न्यू एंटीमाइक्रोबल एंटीबैक्टीरियल ट्रीटमेंट 2023। रिपोर्ट किसके लिए है, G7 कंट्रीज के लिए है। इंडिया टॉप द लिस्ट ऑफ कंट्रीज विथ हाइएस्ट एंटीबायोटिक कंजम्पशन एंड हाइएस्ट AMR, इंडिया में हाइएस्ट होता है, ठीक है। और एंटी माइक्रोबियल ड्रग वर्क्स अगेंस्ट ओनली वन टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म। ग्लोबल स्टेप्स कौन कौन से लिए गए, अवेयर लिया गया है, ग्लास लिया गया है, और दोनों किससे किसके थ्रू है, दोनों WHO ने ही लिया है। इंडिया ने क्या लिया है, दिल्ली डिक्लेरेशन, ठीक है। फंगल डिजीज इन प्लांट्स, फंगल डिजीज कैन बी सिंगल सेल्ड और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स। फंजाई कैन कॉज द ग्रेट मेजोरिटी एस्टिमेटेड 2/3 ऑफ इन्फेक्शियस प्लांट डिजीजेस, तो ये सबसे ज्यादा फंगल का ही होता है, राइट। अगेन नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस NCDs, इसके लिए कौन सा इनिशिएटिव है, 75-25 इनिशिएटिव लॉन्च। 75 मिलियन पीपल विद हाइपरटेंशन एंड डायबिटीज टू बी पुट ऑन स्टैंडर्ड केयर बाय 2025 थ्रू प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स। इट इज द लार्जेस्ट कवर ऑफ NCDs इन द वर्ल्ड फॉर प्राइमरी हेल्थ केयर, ठीक है, प्राइमरी हेल्थ केयर। सशक्त पोर्टल इज रिलेटेड टू दिस ओनली, दैट लॉन्च फॉर ट्रेनिंग ऑफ 40,000 प्राइमरी हेल्थ केयर ऑफिसर्स, तो ये सशक्त पोर्टल किसके लिए है। दिस इज द डिफरेंस बिटवीन कम्युनिकेबल एंड नॉन कम्युनिकेबल, यू कैन रीड इट,
difference can be asked, like for example treatment, disease type, role of inheritance, कैसे ये transmit कैसे होता है, causes क्या होते हैं, तो ये आप पढ़ सकते हैं, right? Generic drugs क्या होता है कि pharmaceutical industry in India is the third largest in the world by volume and 14th largest by value. India is the largest provider of generic medicines globally. Generic medicines cost less करते हैं, लेकिन जो therapeutic effect होता है ना, that is same of that brand name medicines, right? प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना इन 2008 बाय मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स. तो ये आपको बस याद रखना कि जन औषधि परियोजना जो ये स्कीम है कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स के द्वारा है. पीएलआई स्कीम बाय मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स, पीएलआई स्कीम फॉर द प्रमोशन ऑफ डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग ऑफ की स्टार्टिंग मटेरियल्स, ये आपको मिनिस्ट्री यहाँ बहुत जरूरी है. एंड ड्रग इंटरमीडिएट्स एंड एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, राइट. देन अगेन अ रिपोर्ट ऑन रोल ऑफ स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स इन एनर्जी ट्रांजिशन, ये कौन रिपोर्ट लाया है, नीति आयोग लाया है. तीनों के बारे में आपको पता देख लीजिए कि लार्ज ये उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बस फैक्ट है तो आप देख लीजिए, लार्ज स्मॉल एंड माइक्रो, तो ये आपको याद, इसमें मीडियम नहीं होता है. देन फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी, डिपार्टमेंट ऑफ टेली कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन हैज डेवलप्ड एआई बेस्ड फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी कॉल्ड ASTR, Artificial Intelligence and Facial Recognition Powered Solution for Telecom SIM Subscriber Verification. ये किसके लिए होता है? ASTR launched under Sanchar Sathi Initiative के अंदर, is an AI-powered tool to identify SIMs issued using fraudulent or forged documents. तो SIMs के लिए है कि SIMs जो fraud, कि fraudulent fraud documents को use करके जो SIMs का issue हुआ है उसको track करने के लिए, ठीक है, ये आप कर सकते हैं. संचार साथी पोर्टल भी इसी चीज से रिलेटेड है, हेल्प सिटीजन्स टू नो द मोबाइल कनेक्शंस इश्यूड इन देयर नेम, फ्रॉडुलेंट कनेक्शंस को आइडेंटिफाई करने के लिए, उनको ब्लॉक करने के लिए, उससे रिलेटेड है. कौन कौन सा कंपोनेंट्स है? CEIR एंड ESTR. CEIR किसके लिए? कि फॉर ब्लॉकिंग एंड स्टोलन और लॉस्ट मोबाइल्स, एंड ESTR टू आइडेंटिफाई फ्रॉडुलेंट सब्सक्राइबर्स. सुपर कंप्यूटर्स, इंडियाज AI सुपर कंप्यूटर क्या नाम है? ऐरावत है, 75 रैंक पे है. कहां पर? CDAC पुणे में इसको इंस्टॉल किया गया है, और इंडियाज लार्जेस्ट एंड फास्टेस्ट AI सुपर कंप्यूटिंग सिस्टम है ये. इंडिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर परम 800 था. अदर टॉप 500 सुपर कंप्यूटर्स में सिद्धि AI, प्रत्युष, मिहिर, ये सब आप देख सकते हैं. दीज आर सुपर कंप्यूटर्स रिलेटेड टू डिफरेंट कंट्रीज, आपको बिल्कुल नाम पता होना चाहिए सबके, राइट. फ्लॉप्स और फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेटर्स पर सेकेंड इज अ कॉमनली यूज मेट्रिक टू मेजर द कंप्यूटेशनल परफॉर्मेंस, प्रोसेसिंग पावर एंड efficiency, especially in the field of high performance computing and artificial intelligence. तो आपको ये पता होना चाहिए कि फ्लॉप्स जो है ये किससे रिलेटेड है, किस फील्ड से. नेशनल कंप्यूटिंग मिशन कब आया? 2015 में आया. क्रिप्टो माइनिंग जनरेट न्यू कॉइन्स एंड वेरीफाई प्रोसेस न्यू ट्रांजेक्शंस. क्रिप्टो करेंसी फंक्शंस एज मीडियम ऑफ एक्सचेंज, यूनिट ऑफ वैल्यू एंड स्टोर ऑफ वैल्यू, जैसे करेंसी मेनली फंक्शन करती है. नेविगेशन बाई इंडियन कॉन्स्टलेशन. इसरो लॉन्च्ड न्यू जनरेशन नेक्स्ट जनरेशन नेविगेशनल सैटेलाइट NVS-01. इसके बारे में पढ़ना है कि द फर्स्ट ऑफ इट्स इंडियाज सेकेंड जनरेशन सैटेलाइट्स एंड मिसाइल्ड इन नेविक. उसका कितना, इसका वेइंग कितना है? 2 to 3 kg. GSLV से लॉन्च हुआ है, 12 years इसकी मिशन लाइफ है. रियल टाइम पोजिशनिंग देता है कितना, अप्रोक्सीमेटली 1500 किलोमीटर अराउंड द मेन लैंड, राइट. IRNS जो इसका नेविक का पहले नाम था, IRNSS, उसमें कितनी सैटेलाइट्स थी? 7 सैटेलाइट्स थी, 3 सैटेलाइट्स इन जियो स्टेशनरी एंड 4 इन जियो सिंक्रोनस. तो आपको ये पता नहीं कौन से बैंड में थे, L-band NS-band में थे. ये दीज आर जो जैसे ये है ना कि GPS है, वैसे अलग अलग कंट्री का पोजिशनिंग, जैसे US का GPS हो गया, रशिया का ग्लोनेस हो गया, वैसे आपको ये पता होना चाहिए यूरोप का गैलीलियो हो गया, चाइनीज का बीडू हो गया, ऐसे आपको पता होना चाहिए अलग अलग कंट्रीज का. जापान का भी है, आप मुझे जापान वाले का नाम बताइए कमेंट बॉक्स में, राइट. एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट एक्सपोसैट मिशन, ये उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, जस्ट फॉर द फैक्ट कि आपको पता नहीं किसने लॉन्च किया, इसरो ने लॉन्च किया है किसके लिए, इंडिया पोलरीमेट्री मिशन के लिए लॉन्च हुआ है ये, राइट. इसरो ने लॉन्च किया, ये आपको बस पता होना चाहिए कि एक्सपोसैट मिशन इंडिया का है और इसरो ने लॉन्च किया है. बाकी ये सारा जो है इससे रिलेटेड फैक्ट है, ये आप पढ़ सकते हैं जस्ट फॉर द इन्फॉर्मेशन. पोलरीमेट्री क्या है? इज अ मेजर ऑफ पोलराइजेशन ऑफ लाइट. पोलराइजेशन इज सीन अक्रॉस ऑल द वेवलेंथ्स. तो इस टाइप की चीजें जो स्टैटिक से भी हों और थोड़ा एक कन्वेंशनल भी हों और करंट में भी उनसे रिलेटेड कुछ हुआ हो तो वो ज्यादा जरूरी है. जैसे आपको ये पता होना कि एक्सरेज हैव मच हायर एनर्जी एंड मच शॉर्टर वेवलेंथ देन यूवी रेज. वेवलेंथ इज वेरी मच वेरी स्मॉल बिटवीन 0.03 to 0.9. ये एक बार यूपीएससी में आ चुका है, वेवलेंथ का एक रेंज दे दिया था, तो इसलिए यहाँ पर ये कवर किया गया है. जापान प्राइवेट मून लैंडर हकुतो आर मिशन 1, द लैंडर ऑल्सो कैरिड रोवर
डेवलप्ड इन द यूएई, द राशिद रोवर. तो नाम क्या है यूएई का रोवर का, जो राशिद रोवर जो इस पे गया है हाकुतो आर मिशन, राइट. एंड व्हाट विल इट एक्सप्लोर, एक्सप्लोर करेगा क्या ये, अटलस क्रेटर ऑन द नॉर्थ ईस्ट ऑफ द मून, ऑन द मून. टिल डेट ओनली यूएस एंड सोवियत एंड चाइना हैज सॉफ्ट लैंडेड स्पेस क्राफ्ट ऑन द मून. जैसे इंडिया का भी कौन सा लॉन्च हुआ, चंद्रयान 3, तो वो मून का ही है, क्योंकि पिछला हमारा जो रोवर था चंद्रयान 2 का, वो स्मूथ लैंडिंग हो नहीं पाई थी, तो वो हम अभी उस लीग में नहीं आ पाए हैं. देन यूरोपियन स्पेस एजेंसी एक्सो मार्स ट्रेस गैस ऑर्बिटर TGO सर्चिंग फॉर मिथेन एंड अदर ट्रेस गैसेज इन द मार्शियन एटमोसफियर. तो ये किससे रिलेटेड है एक्सो मार्स, यहाँ से इसे TGO आप नाम जान जाएंगे. ट्रेस गैस ऑर्बिटर कहाँ पर है, मार्स के लिए है. किसने किया है, यूरोपियन ने किया है. ये प्रोजेक्ट कौन सा है, साइन इन स्पेस प्रोजेक्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट है. साइन इन स्पेस प्रोजेक्ट ये यूरोपियन एजेंसी का है. अंडरस्टैंड हाउ टू डिकोड एंड इंटरप्रेट एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल मैसेज बाय एंगेजिंग अ वर्ल्ड वाइड कम्युनिटी, ये इस प्रोजेक्ट है, ठीक है, ये बहुत जरूरी है. देन जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप स्पॉट्स अ न्यू बेल्ट ऑफ एस्ट्रॉइड नियर फॉर्महोल्ट. फॉर्महोल्ट इज द ब्राइटेस्ट स्टार इन द सदर्न कंसलेशन ऑफ पीशियस ऑस्ट्रेलिया. ये उतना जरूरी नहीं है, इसमें आपको सबसे ज्यादा जरूरी है कि जो जेम्स वेब टेलीस्कोप इसका है, किसका सक्सेसर, ये हबल का सक्सेसर है, हबल का सक्सेसर है, ठीक है, ठीक है. ये किसने किसने मिलकर बनाया है, तो नासा, ESA, कैनेडियन प्लेस्ड इन, और इन तीनों ने मिलकर बनाया है, और किसमें L2 में इसको रखा गया है. सैटर्न बिकम्स अ प्लैनेट विथ ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ मून्स. पहले कौन था, जुपिटर था, अभी कौन हो गया, सैटर्न हो गया है. सैटर्न इज मोस्टली मेड मोस्टली ऑफ हाइड्रोजन एंड हीलियम. डिफरेंट मिशंस टू पाइनियर 11, वॉयजर्स 1 एंड 2, कसीनी, दीज आर मिशंस टू सैटर्न. तेलंगाना हैज बिकम द फर्स्ट स्टेट इन द कंट्री टू लॉन्च स्टेट रोबोटिक्स फ्रेमवर्क, ये आपको याद होना चाहिए. क्वाड ओपन रेडियो एक्सेस नेटवर्क रैन सिक्योरिटी बिगिन इन पलाऊ इन दैट इज कंट्री इन पैसिफिक रीजन. तो यू कैन, आपको पता है एक लोकेशन कहाँ पर, ये देख लीजिएगा आप लोग. रैन प्रोवाइड्स अ क्रिटिकल नॉलेज टू कनेक्ट यूजर्स टू मोबाइल नेटवर्क ओवर रेडियो वेव्स. तो कौन सा वेव्स, रेडियो वेव्स. WHO provides health for all transforming economies to deliver what matters report, that is WHO ने दिया है. WHO ने COVID-19 को public health emergency international concern declare कर दिया है. What it is, ये बोला है कि an extraordinary event होता है which determined to constitute a public health risk to other states through international spread of disease, जैसे COVID में हुआ था. IHR क्या है, it is an instrument of international law that is legally binding. तो ये international health regulation ये legally binding है. इंडिया बिल्कुल 1996 से, तो उसमें इंडिया हो गई. तो WHO has ended the global health emergency for mpox, that is monkey pox. तो मंकी पॉक्स, इसका mpox नाम कर दिया गया है. मोस्ट कॉमनली फाउंड इन कहाँ पर, अफ्रीका में. वायरस इज मेंबर ऑफ पॉक्सी विरिडे फैमिली, स्प्रेड्स थ्रू क्लोज कॉन्टैक्ट विद इन्फेक्टेड इंडिविजुअल एंड कैन बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम एनिमल्स टू, राइट. नो, इसका अप्रूव्ड कोई ऐसा ट्रीटमेंट अभी नहीं आया है. Then USA Food and Drug Administration has approved GSK's RSV, world's first RSV, that is respiratory syncytial virus vaccine for older adults, right? Thalassemia is inherited. Thalassemia जो ये बीमारी है, ये inherited, passed from parents to children through genes. Blood disorder causes when body does not make enough protein, that is hemoglobin, जब वो enough produce नहीं करता तब ये होता है. राइट, वट डज हीमोग्लोबिन डू, इनेबल्स रेड ब्लड सेल्स टू कैरी ऑक्सीजन, और ये एनीमिया क्रिएट कर सकता है थैलेसीमिया. इंटरनेशनल पैथोजन सर्वेलेंस नेटवर्क IPSN कौन लॉन्च किया है, WTO ग्लोबल नेटवर्क टू हेल्प स्विफ्टली डिटेक्ट थ्रेट फ्रॉम इन्फेक्शियस डिजीज. इन्फेक्शियस डिजीज के लिए है, ठीक है. IPSN किसने लॉन्च, WHO ने लॉन्च किया है. एसिनेटोबैक्टर बोमानी कौन है, साइंटिस्ट हैज यूज AI टू डिस्कवर न्यू एंटीबायोटिक That can kill a deadly superbug. ये क्या है, ये superbug है, बस आपको ये पता होना चाहिए ये है क्या, ये एक superbug है, ठीक है. ये WHO ने critical threat declare कर दिया है. Then Ministry of Housing and Urban Affairs ने Metro Railways, इसमें इस चीज़ में सबसे ज़्यादा important है कि कौन सी ministry ने, अब आपको जैसे notified Metro Rail rules to allow the transportation of human organs or tissues or both organ transport to Metro Rail, अभी किस ministry ने किया है, तो ये आपको याद होना चाहिए कि Ministry of Housing and Urban Affairs. Trans fats are source of non-communicable disease and associated with increased risk of heart attacks. What are different initiatives taken to for reducing its effects? WHO ने लिया है replace and trans fat free by 2023 and FSSAI ने लिया है eat right movement, right India movement, right. India's pilot project on rice fortification has led a significant drop in the prevalence of anemia. तो rice fortification से anemia का
कम हो गई, अमीनिया का इंसिडेंस बहुत कम हो गए हैं अमंग द स्कूल चिल्ड्रन. फोर्टिफिकेशन होता क्या है कि आप डेलिबरेटली कुछ ऐड करते हैं लाइक न्यूट्रिशियस यू नो विटामिन मिनरल्स इन फूड एंड कॉन्डिमेंट्स सप्लीमेंटेड फूड टू इम्प्रूव इट्स न्यूट्रिशनल क्वालिटी ऑफ फूड सप्लाई. ठीक है, कौन रेगुलेट करता है ये इसको? फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड रेगुलेशन 2018. फिजन मोलिब्डेनम 1999. ये क्या है कि प्रोडक्शन फैसिलिटी कहाँ पर है? ट्रॉम्बे कैंपस ऑफ भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, राइट. एंड इट इज अ पेरेंट आइसोटोप ऑफ टेक्नीटियम डेट टी सी 99 एम. ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं. व्हाट यू हैव टू डू इज कि आपको ये पता होगा कि इसमें फिजन होता है बेसिकली, फिजन मोलिब्डेनम. तो आपको ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है. रेस्ट दिस इज नॉट एज इंपॉर्टेंट अ पॉइंट, इट वॉज देयर सो आई जस्ट कवर्ड कि आपको ये पता हो कि मोलिब्डेनम 1999 क्या है, राइट. किस ये जो लोकेशन है ये पता होना चाहिए, फैसिलिटी है कहाँ पर, राइट. और ये किससे रिलेटेड है? अ रिसेंट स्टडी हैज शोन दैट कैल्शियम 41 कैन बी यूज्ड फॉर रेडियोमेट्रिक डेटिंग एज कार्बन 14 इज यूज्ड इन कार्बन डेटिंग बाय यूजिंग टेक्निक कॉल्ड एटम ट्रैप ट्रेस एनालिसिस अट्टा. दैट हाफ लाइफ ऑफ कैल्शियम 41 इज रेयर लॉन्ग रेडियो आइसोटोप ऑफ कैल्शियम विद हाफ लाइफ कितना है 99,400 ईयर्स है. कार्बन 14 का कितना है? 500, इससे बहुत ज़्यादा है. और कार्बन 14, लेकिन जो कार्बन 41 है ना, ये लेस फ्रीक्वेंटली अवेलेबल देन कार्बन 14. तो और कार्बन 14 जो है इट इज अनस्टेबल एंड वीक रेडियो एक्टिव आइसोटोप. तो आप ये जान सकते, दिस आर द स्टैटिक और करंट दोनों का मिक्सचर है ये, राइट. तो दोनों ही चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि करंट में क्या हुआ है. ये दिस इज द करंट थिंग, बट ये सब क्या है? ये स्टैटिक है. तो ये भी आपको पूछ सकता है कि कन्फ्यूज करने के लिए कि किसका हाफ लाइफ ज़्यादा होता है किसका कम होता है. एंड नाउ वी अराइव्ड एट द लास्ट टॉपिक दैट इज कल्चर. कल्चर हियर वी हैव सीन द नेम ऑफ द एंशियंट संस्कृत पोएटिस दैट इज शीला भट्टारिका. दैट इज शी वॉज अ चालुक्यन प्रिंसेस एंड सम ऑफ हर वर्क्स वॉज इन पंचाली स्टाइल दैट कॉल्स फॉर बैलेंस ऑफ वर्ड्स विद देयर मीनिंग. अदर पोएट नेम वॉज देयर राजशेखरा, ही वॉज पोएट इन गुजरा एंड प्रतिहाराज कोट. जंतर मंतर, इट वॉज वन ऑफ द फाइव. जंतर मंतर हैज बिन बिल्ट एट फाइव नो महाराजा फाइव सेंटर्स महाराजा जय सिंह टू बिल्ट एंड इट इज वन ऑफ द एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरीज अक्रॉस इंडिया. फाइव ऑब्जर्वेटरीज आर देयर. हियर आर द लोकेशंस. दिस मथुरा वन हैज बिन सीज्ड बट 1, 2, 3, 4 इट्स स्टिल ऑपरेटिंग. एंड हियर आर सम बेसिकली यंत्रास ऑफ जंतर मंतर, राइट. यू कैन रीड इट. बेसिकली आपको इसमें नाम बस याद होंगे कि कौन कौन से हैं. सबका अंदर डिस्क्रिप्शन बहुत रेयर चांस से पूछेगा, तो आप एटलीस्ट नाम याद रखिए क्योंकि वो दे देगा कि विच ऑफ द फॉलोइंग 1, 2, 3 इसमें है और एक नहीं होगा ऑप्शन में, राइट. आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हैज सॉट अप्रूवल फ्रॉम सेंटर टू डिक्लेयर तुंगना टेम्पल एज मोन्यूमेंट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस स्प्रेड अकॉर्ड गढ़वाल हिमालयाज. तो तुंगना टेम्पल कौन से हिमालयाज में है? गढ़वाल. जूना खटिया अर्लियर हड़प्पन बरियल साइट है कहाँ पर? कच्छ गुजरात में. तेलंगाना वुलन गंगाड़ी शॉल्स आर रिफैशनड. तो ये जो गंगाड़ी वुलन शॉल्स है कहाँ की हैं? तेलंगाना की. बाकी आप उसमें देख सकते हैं कि गंगाड़ी इज अ ट्रेडिशनल वुलन ब्लैंकेट वुमेन बाय द इंडिजिनस कुरुमा एंड कुरुबा पेस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज, राइट. तो ये आप देख सकते हैं. बेसिकली आपको ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वुलन गंगाड़ी शॉल्स जो है वो कहाँ पर? तेलंगाना की. चाम लामा डांस कहाँ का है? मास डांस यूनिक ऑफ टिबेटन बुद्धिज्म. टिबेटियन बुद्धिज्म का ये डांस है. एंड प्रोफेसर जयंत विष्णु नरलीकर गेट फर्स्ट एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी ESI गोविंद स्वरूप लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड. ये कौन थे प्रोफेसर गोविंद स्वरूप थे कौन? ही वॉज द फाउंडर ऑफ इंडियन रेडियो एस्ट्रोनॉमी. इनके बारे में आप और भी डिटेल्स पढ़ सकते हैं, बट इट वॉज नॉट दैट वर्थ इट. इफ यू वॉन्ट यू कैन रीड इट. नाउ दैट्स ऑल. हियर वी कंप्लीट एंटायर विजन मे मंथली मैगजीन एंड यू डोंट हैव टू रीड एनीथिंग अदर देन दिस फॉर द प्री पर्सपेक्टिव. For means, you can refer the magazine. Thank you.